साउंड नहीं आ रहा है. नो वरीज, आई डोंट नो हु यू आर बिकॉज इट्स योर डिवाइस नेम. काइंडली लॉग आउट एंड लॉग इन अगेन. सिंस मोस्ट ऑफ द पीपल आर एबल टू हियर मी, देर इज सम प्रॉब्लम इन योर नेटवर्क कनेक्शन. तो जिस चीज का प्रॉब्लम आ रहा है साउंड में, प्लीज लॉग आउट एंड लॉग इन अगेन. थैंक यू सो मच. So what have we gathered here for? I can see a few hands raised. So whatever it is, please write in the chat box. Kis liye hum log ikattha hue hain? Any problems, any pains? Anybody from the participants, please write down in the chat box what exactly is your problem. This webinar is for neuromuscular health problems. So I'm sure somebody from your family or you yourself are suffering from some neuromuscular health issues. Now we will elaborate on neuromuscular health issues. Is umbrella ke under hum log kya kya cover karte hain, wo sab hum log dheere dheere open karenge. So sab log ek ghante ke liye शांति से अपना वर्चुअल सीट्स ले लीजिए, सो दैट नोबडी डिस्टर्ब्स यू, नो पेट्स, नो चिल्ड्रन, एंड एब्सोल्यूट साइलेंस में आप लोग अभी जानेंगे कि किस तरह से यू कैन कम आउट ऑफ योर करंट न्यूरोमस्कुलर हेल्थ इश्यूज. सो हाउ मेनी ऑफ अस आर रेडी टू नो एंड आर एब्सोल्यूटली कॉन्फिडेंट टू वर्क ऑन आवर बॉडी? कितने लोग अपने ऊपर काम करने को तैयार हैं? जस्ट लिसनिंग टू द वेबिनार इज नॉट गोइंग टू हेल्प यू. आप लोगों को अपने ऊपर काम करने को तैयार होना है. यू हैव टू वर्क ऑन योर इंटरनल सेल्फ. आपके इंटरनल सेल्फ पे कोई नहीं काम कर सकता है, दुनिया का कोई डॉक्टर नहीं कर सकता है आपकी इलाज, सिर्फ और सिर्फ आप ही कर सकते. सो गिव मी अ क्विक थम्स अप इफ आई हैव योर परमिशन टू शेयर द स्क्रीन, सो दैट यू गेट टू नो व्हाट एग्जैक्टली आर वी ट्राइंग टू कन्वे टू यू व्हेन वी से दैट वर्क ऑन योर बॉडी. अ क्विक थम्स अप सो दैट आई कैन स्टार्ट शेयरिंग द स्क्रीन. थैंक यू सो मच. Just 2 minutes. Is the screen visible? Yes. Thank you so much, Anil ji. So, Ashtang Chikitsa online therapy for neuromusculoskeletal problems. So now let's elaborate. Namaskar, I welcome you all to the Ashtang Chikitsa webinar. My name is Rachna Bothra and I'll be your host for today's webinar. I'm a part of an organization called Avisa Healing and Fitness Private Limited. In today's webinar, we will present to you a unique therapy for curing your neuromusculoskeletal problems that you or someone in your family may be suffering from, but have not yet found permanent relief despite spending a good amount of money on various treatments. So Ashtang Chikitsa can also be used as a preventive method so that you keep your internal organs functioning at their optimum levels. So now I'd like to introduce you all to Swami Raj Vibhuti, a rare Kumbhak yogi. Swami Raj Vibhuti has been transforming lives of thousands of people who have not found any relief even after years of using allopathic medicine, not only in India, but Europe and the US as well. He has taken people out of chronic diseases like thyroid, BP, heart, diabetes, and even life-threatening diseases like cancer.
At Avisa Healing and Fitness, we are reviving Ashtang Chikitsa to address the structural issues of a human being. So when we say the structure of the human body, the musculoskeletal system is one of them. How the structure of the human body can function in its best possible way, that's our purpose at Avisa Healing and Fitness. Profound way of addressing the aspects of a human body. So who is this webinar for? Ye webinar aakhir hai kiske liye? For people who are tired of temporary treatments and are looking for a natural and permanent solution. For people who want to take charge of their health in their own hands and are willing to work on themselves to come out of their current health problems. So reversing neuromusculoskeletal problems with Ashtang Chikitsa, freedom from pain and medicine. So Swamiji will talk about the Ashta Sharir or the eight softwares in the body. So let's see what all are the Ashta Sharirs that we are talking about. Shrishti Sharir, Garbh Sharir, Dosha Sharir, Marma Sharir, Pramana Sharir, Sankhya Sharir, Prakriti and the Vikriti Sharir. Now when we talk about the neuromuscular health issues, we are mostly concerned with the Prakriti and the Vikriti Sharir. Prakriti yani ki the natural body or the regenerative factor of the body. Jo natural hai ek human body ke liye, regeneration hamare body mein hota hai. Vikriti yani ki the exact opposite, degeneration. I'm sure most of the participants, especially the women, have heard this word degeneration. Hota kya hai? In your aging process, especially post-menopause, women come across a lot of pains, aches in the joint. So the degeneration is showing up far more than the regeneration. So let's see what exactly we can heal through Ashtang Chikitsa. So these are the most common problems that we come across daily through the participants. Knee pain, lower back pain, hip issues, pain in the leg, drop foot, spine related issues, slip disc, disc bulge, weak spine, spondylitis, frozen shoulder, drooping shoulder, tennis elbow, rheumatoid arthritis, osteoarthritis, osteoporosis, dislocation, neuropathy or the nerve issue. So those were the commonest problems that we see in our daily lives. Now some of these are the chronic diseases which we are coming across. Muscular dystrophy, multiple sclerosis, TMJ disorder, varicose veins, psoriatic arthritis, Ehlers-Danlos syndrome, spinal stenosis, myasthenia gravis, Bell's palsy, cervical spondylosis, carpal tunnel syndrome, ataxia, Guillain-Barré syndrome, AVN, Alzheimer's disease, dementia, glaucoma, vertigo, ankylosing spondylitis. तो इसमें से आप देखेंगे कुछ न्यूरो इश्यूज है कुछ मस्कुलर इश्यूज है. सो बोथ कम अंडर द हेड ऑफ अष्टांग चिकित्सा. थैंक यू सो मच फॉर लिसनिंग टू मी पेशेंटली. आई वुड नाउ टेल यू हाउ वी आर गोइंग टू प्रोसीड इन द वेबिनार. इसके बाद आप सुनेंगे द रिकॉर्डेड वीडियो ऑफ स्वामी राजबाबू जी एक्सप्लेनिंग how the body works और कैसे आपको अपने शरीर के ऊपर काम करना है ताकि आप अपने current problem से निजात पा सके. After that, we will be inviting somebody live who's been a participant of Ashtang Chikitsa to share his or her journey of Ashtang Chikitsa.
After that, we will share the program details for all those interested to join the program. Last but not the least, Swami Raj Vibhuti himself will be coming live to discuss all your problems. तो देर ना करें, quickly लिख डालिए आपके current problems, whatever is creating anxiety with you. Write down those problems. I myself will be taking up those questions. Of course, in the limited time frame, we would like to take up as many questions as possible. So please write down your current problems along with your name and contact number. Thank you so much. Namaste. Over to Anil ji to share the video. So let's start. Neuromusculoskeletal problem. We are talking about neuromusculoskeletal problem. आपके शरीर में हड्डियों का, मांसपेशियों का और नसों का जो गठजोड़ होता है, they actually create every movement in your body. आपके शरीर में वही movement create करना है. So I'll take one example and let's go ahead understanding why problem happens and what is the solution. मैं एक example से शुरू करूंगा और उसको लेके हम समझेंगे. So suppose, what is the most common problem at this point of time? सबसे common problem क्या है आज के समय? Knee pain. Let's take knee pain as an example and understand what we are talking about. हम बात क्या कर रहे हैं? उसके बारे में knee pain से start करते हैं, right? So, some person who got an injury in one of the knees will get a knee problem in that leg. है कि नहीं? अगर एक knee injury किसी का हो जाता है, तो वो उस घुटने में उसको परेशानी होगी. और अ स्पोर्ट्स पर्सन हु हैज समहाउ डैमेज्ड वन नी, एक अगर घुटने को किसी तरीके से एक स्पोर्ट्स के पर्सन ने, एक बंदे ने अगर डैमेज कर दिया है, तो वहां पे प्रॉब्लम आई. बट दैट इज लोकलाइज्ड प्रॉब्लम. डज एवरीबडी हैज डैमेज देयर नीज? क्या सभी ने अपना नी डैमेज कर दिया? नो. पीपल आर गेटिंग इनटू, स्टिल गेटिंग इनटू प्रॉब्लम. देन When you go to the doctor with your knee problem, जब आप एक डॉक्टर के पास जाते हैं अपने घुटने की प्रॉब्लम लेके, and the most common thing that you hear is degeneration in the joint. जो सबसे common चीज है, जो सबसे पहले डॉक्टर बोलता है, वो तो आपके घुटने घिस गए हैं, isn't it? Degeneration. So the next thing can be degeneration. यानी कि आपके knee घुटने में जो cartilage था वो बन नहीं रहा, वो घिस रहा है, वो प्रॉपरली बन नहीं रहा, उसको बनना भी चाहिए था. रीजनरेशन भी होना चाहिए. रीजनरेशन इज ऑल्सो अ पार्ट ऑफ दिस ह्यूमन सिस्टम, बट रीजनरेशन इज नॉट हैपनिंग प्रॉपरली, डीजनरेशन इज हैपनिंग. दूसरा कारण हो गया. नाउ सम पर्सन गोज टू अ डॉक्टर विथ अ सोलोन नी, इन्फ्लेमेशन इन द नी, लालीपना है उसके घुटने में, इन्फ्लेमेशन है, सूजन है. The doctor will still say there is a localized problem at the knee. वो करेगा एक्सरे करा लो, वो कहेगा जाके स्कैन करा लो, सीटी स्कैन करा लो, एंड ही वुड ट्राई टू सी द प्रॉब्लम देयर इटसेल्फ. वहीं पे वो प्रॉब्लम ढूंढने की कोशिश करेगा और सोल्यूशन ढूंढने की कोशिश करेगा. बट डू यू नो वाई इन्फ्लेमेशन हैपन इन योर बॉडी? वाई इन्फ्लेमेशन क्यों होता है, सूजन क्यों आ जाती है आपके जोड़ों पे? शायद आपका लिवर ठीक नहीं है. इफ योर लिवर गेट्स इंपैक्टेड, देयर विल बी इन्फ्लेमेशन इन द बॉडी. इफ योर डाइजेशन इज नॉट प्रॉपर, देयर विल बी इन्फ्लेमेशन इन द बॉडी. थर्ड थिंग, इफ देयर इज एन इंक्रीज्ड यूरिक एसिड इन योर बॉडी, योर किडनी इज नॉट फंक्शनिंग प्रॉपरली, देन ऑल्सो देयर विल बी इन्फ्लेमेशन. सो क्या इसका रीजन ढूंढा गया आपके लिए, व्हाई दिस इन्फ्लेमेशन इज हैपनिंग? नो. सो इवन इफ you go for a liver test, liver will not show any sign of damage till it gets damaged to 95%. 95% जब तक liver का damage नहीं होगा, तब तक liver के test में कुछ भी नहीं आने वाला. So your problem will remain undiagnosed. Usually these diagnoses are not done. तो inflammation क्यों है यहाँ पे, आपके joint में problem क्यों? Because there is a liver problem. Because there is a kidney problem. Because there is an issue with digestion. Now, Rachana ji said, after menopause, osteoporosis, osteoarthritis,
इज वेरी कॉमन. यस, व्हाट डज इट मीन ऑल्सो? आपका घुटना का दर्द क्या रीजन क्या हो सकता है? हॉर्मोन इम्बैलेंस, इज इट? अनदर रीजन इज हॉर्मोन इम्बैलेंस. हॉर्मोन इम्बैलेंस होगा तब भी आपके घुटने में दर्द आएगा, कमर में दर्द आएगा, लोअर बैक पेन एंड योर नी पेन कैन हैपन. सो व्हाट आर यू डूइंग टू बैलेंस योर हॉर्मोन्स? देयर इज नो वे, कोई तरीका नहीं है. नाउ इफ द ऑस्टियोपोरोसिस हैज हैपेंड, हड्डियां अगर ब्रिटल हो गई, कमजोर हो गई हैं, पोरस हो गई हैं, बहुत जल्दी टूटने की आशंका रहती है. इफ दे हैव बिकम ब्रिटल बाय कैल्शियम, हाउ मेनी पीपल हैव कम आउट ऑफ ऑस्टियोपोरोसिस बाय टेकिंग कैल्शियम? नॉट इवन अ सिंगल एग्जाम्पल, एक भी एग्जाम्पल नहीं है. रादर डू यू नो, इफ यू टेक लॉन्ग टर्म कैल्शियम, द चांसेस ऑफ ब्रेस्ट कैंसर विल इंक्रीज बाय 200%. सो आई एम जस्ट ट्राइंग टू टेल यू, डोंट सी प्रॉब्लम एज अ लोकलाइज्ड डेफिशिएंसी और डिसअलाइनमेंट और सम काइंड ऑफ अ ब्रेकडाउन एट अ लोकलाइज्ड पोजिशन. द डिस्क्रिपेंसी एट अ लोकलाइज्ड पोजिशन इज नॉट द ओनली वे टू लुक एट अ प्रॉब्लम. It can happen due to many reasons. So what we are talking about is there are 8 major factors. 8 कारण हैं because of which one problem happens, जिसकी वजह से एक problem आती है. So if you really want to come out of problem, then you will have to work upon these 8 factors. 8 कारणों पे काम करना पड़ेगा. This is Ashtanga चिकित्सा. Now in the last 50 years, पिछले 50 साल 100 साल तक का आप ले जा सकते हैं. There is example for that. Nobody has come out of their issues. घुटने आज तक किसी के ठीक नहीं हुए ना. Nobody has come out of their knee problem. ज्यादा से ज्यादा to the extreme, what the doctor will say, do a knee replacement. अपने घुटने बदलवा लीजिए. So what does it mean? It cannot be treated. According to the modern treatment, it cannot be treated. ये ठीक हो ही नहीं सकता. So I would tell you to remember your grandfather, grandmother. अपने दादा दादी नाना नानी को याद करें सर. क्या उनको इतनी एज में प्रॉब्लम थी? डिड दे हैव प्रॉब्लम एट दिस एज? नो. सो व्हाई डिटोरेशन और द प्रॉब्लम वाज नॉट हैपनिंग एट दैट टाइम टू दिस स्केल? इस स्केल में उस समय प्रॉब्लम हो ही नहीं रही थी. आज क्यों हो रही है? बिकॉज द सिस्टम हैज गॉन वीक एंड वी आर नॉट डूइंग एनीथिंग ऑन दिस ह्यूमन बॉडी टू स्ट्रेंथन इट. इसको मजबूत करने के लिए, स्ट्रॉन्ग करने के लिए हम कोई काम नहीं कर रहे. So let's start Ashtanga Chikitsa. The first thing, when I'm talking about Sharira, the word Sharira means body and mind both. Jab main aapko bolunga Sharira, iska matlab body as well as mind. Because in Kumbhak Paddhati, in Kumbhak Kalachar or Ayurved Kalachar, in Yoga Kalachar, there is nothing called as mind separately. It's always Sharira. Both body and mind complex is called as Sharira. Main ek example doon aapko. Let's take example. Open your mouth and try to think. Apna muh kholiye aur sochne ki koshish kijiye. Open your mouth and try to think. Oh, it becomes difficult. 50 kitabein padh lijiye, dimag ko rokne ka koi tarika nahi milega. And just a little bit, if you know how it works, ये काम कैसे करता है, अगर ये आपको मालूम चल गया तो एकदम से पकड़ लेते हैं. You just catch it then and there. तो मुंह खोल के आप सोच नहीं पा रहे. So is your action and your mind different? Is your body and mind different? No, it is not different. ये अलग नहीं. So your body and mind complex constantly strives to live. ये आपका शरीर हमेशा एक जद्दोजहद में रहता है जिंदा रहने के. हा है ना. सो देर इज समथिंग कॉल्ड एज प्रकृति, न्यू सेलुलर फॉर्मेशन. नए नए सेल्स और टिश्यूज आपके शरीर में बनते हैं. एंड देर इज अनदर एस्पेक्ट कॉल्ड विकृति. लॉट ऑफ सेल्स विच हैज एज्ड, दे डाई. बहुत सारे ऐसे सेल्स और टिश्यू जो आपके शरीर में काम नहीं कर पा रहे ठीक से, वो खत्म हो जाते हैं आफ्टर अ सर्टेन टाइम पीरियड, सर्टेन एज, दे वेयर ऑफ. दिस इज वेयरिंग ऑफ इज कॉल्ड एज विकृति एंड प्रोडक्शन इज कॉल्ड एज प्रकृति.
राइट, ये दो चीज हमेशा चल रही है. देर हैज टू बी अ बैलेंस ऑफ दीज टू थिंग्स, मैन्युफैक्चरिंग एंड रिलीज. ये दो चीजें हमेशा बैलेंस में होना चाहिए. नाउ आई एम गिविंग यू अनदर एग्जाम्पल. वी विल टेक एग्जाम्पल सो दैट यू अंडरस्टैंड व्हाट आई एम सेइंग. बहुत सारे एग्जाम्पल लेंगे समझने के लिए कि हम क्या बोल रहे हैं. ये दीज आर थिंग्स यू नो ऑलरेडी बट यू आर नॉट पेइंग अटेंशन टू योर बॉडी. आप ये चीज जानते ही हैं मगर वहां पे ध्यान नहीं जा रहा आपका. सो व्हेन देयर इज अ पोल्यूटेड एरिया, यू एंटर अ पोल्यूटेड एरिया, एक बहुत ही प्रदूषित जगह पे आप जाते हैं. इफ यू वॉच योर ब्रेथ, अगर अपनी सांसों को जरा ध्यान दे सांसों पे, व्हाट हैपेंस मोर, इनहेलेशन और एक्सहेलेशन? जरा सोचिए, प्लीज थिंक अबाउट इट, बिकॉज योर बॉडी इज द प्राइमरी रिस्पॉन्सिबिलिटी. क्या करते हैं आप, ज्यादा इनहेल करते हैं, ज्यादा एक्सहेल करते हैं, ज्यादा सांस लेते हैं छोड़ते हैं, ज्यादा छोड़ते हैं आप, लेना नहीं चाहते आप. योर बॉडी डजंट वॉन्ट टू. अगर धुआं कहीं भरा है तो आप देखेंगे आपकी सांस रुक जाती है. यू डोंट टेक इन, यू ट्राई टू एक्सहेल मोर. इफ यू गेट टायर्ड, अगर आप थक जाते हैं, व्हाट इज टायर्डनेस? थकना क्या हुआ? लॉट ऑफ टॉक्सिन्स इन द बॉडी, इजंट इट? व्हाट यू डू लॉन्ग एक्सहेलेशन. This is what you do long exhalation, less inhalation. Now, for holidays, if you go to a hill station, agar holiday ke liye aap hill station mein gaye, what happens more, inhalation or exhalation? If you observe, you inhale more. Jab bhi aapke shareer mein sahi situation milti hai, if there is a right situation, your body wants to manufacture more, it inhales more. When there is a bad situation, your body wants to throw out more. आपका शरीर चीजें बाहर निकालना चाहता है, more exhalation. So how is your environment, nearby environment? आपने आसपास के वातावरण का क्या हाल किया? आपने नहीं, मैं तो कहूंगा सभी humanity. I'm just talking about humanity. I'm just saying it in that way. हमने क्या किया वातावरण का? खराब कर दिया. Do you think your body wants to inhale more or exhale more? It wants to inhale less and exhale more. So, is construction happening more or destruction happening more? Lot of destruction, no construction. So, आपके घुटने घिसेंगे कि नहीं घिसेंगे? बन तो रहे नहीं, आपने सिचुएशन नहीं छोड़ी. What kind of food you are eating? भोजन कैसा करना चाह रहे हैं? Genetically modified food, isn't it? Your body doesn't want to take it. लेना नहीं चाहता, कभी कभी उल्टी कर देता है, बाहर निकाल देता है. Your body pukes it out also sometimes. वो बाहर निकालना चाहता है. It doesn't want to take in. So regeneration will happen more or degeneration will happen more? Degeneration will happen more. And correlated with the situation. इसीलिए आपके joints घिस रहे हैं, उनमें दर्द आ रहा है. Regeneration नहीं हो रहा, नई चीजें नहीं बन रही, घिसे जा रहे हैं. So there is an imbalance of prakriti and vikriti. इसका balance होना चाहिए था, मगर ये balance नहीं हो पा रहा है. सो ये दो का अगर आप बैलेंस नहीं बनाएंगे, देर इज नो चांस ऑफ रिकवरी. सो व्हाट आर यू डूइंग टू क्रिएट अ बैलेंस ऑफ दीज टू थिंग्स? यू आर नॉट डूइंग एनीथिंग. तो अपना ट्रीटमेंट करेंगे नहीं तो होगा कैसे? फर्स्ट ऑफ ऑल, सो दिस इज द फर्स्ट थिंग दैट वी नीड टू गेट टू, अ बैलेंस ऑफ प्रकृति एंड विकृति, अ बैलेंस ऑफ रीजनरेशन एंड डीजनरेशन. एंड देर इज अ मेथड टू डू इट. इसका एक तरीका है करने का. अगर आप अपने आप को बचाना चाहते हैं, व्हाट यू डू? Somebody is hitting you, कोई आपको मार रहा है, यू फील डैमेज ना, यू थिंक देर विल बी अ डैमेज. व्हाट यू डू? क्या करते हैं आप? सांस रोक के टाइट कर लेते हैं अपने आप को. यू होल्ड योर ब्रेथ एंड टेंस योर बॉडी, इजंट इट? यस और नो? आप जानते हैं इस बात को, ऐसा नहीं है. व्हाट एवर आई एम सेइंग, यू नो इट ऑलरेडी. तो आप सांस रोक के बचाते हैं ना. अगर हॉरर मूवी देख रहे हैं, इफ यू आर वॉचिंग अ हॉरर मूवी, देर आर सर्टन सीन्स दैट यू डोंट वॉन्ट टू वॉच. देखना नहीं चाहते ना, हाथ रख लेते हैं आंखों पे. एक बच्चे को देखो, सी अ किड, द किड विल क्लोज द आईज. सो यू होल्ड योर सेंसेस ऑल्सो टू प्रोटेक्ट योर सेल्फ. अपने आप को बचाने के लिए अपनी दृष्टि को, कहीं पे खराब स्मेल आया तो आप रोक लेते हैं ना सांस. यू होल्ड योर ब्रेथ. If there is a bad sound, you close your ears. आप नहीं सुनना चाहते इसको. You hold your senses. So holding your breath, holding your senses is called as kumbhak. इसको नाम दे रहे हैं हम,
सो इट इज नॉट जस्ट ब्रेथ होल्ड, इट इज द होल्ड ऑफ सेंसेस ऑल्सो. आपकी पंच तन्मात्राएं जो है, शब्द स्पर्श रूप रस गंध, ऑल द फाइव सेंसेस, यू होल्ड द सेंसेस टू प्रोटेक्ट योरसेल्फ. सो देयर इज अ वे ऑफ क्रिएटिंग मोर प्रकृति एंड बैलेंस आउट द विकृति. यू कांट स्टॉप विकृति. देखियो, देखिए, आप डिजेनरेशन स्टॉप नहीं कर सकते. दिस इज अ नेचुरल प्रोसेस ऑफ लाइफ. यू विल एज, बट यू मस्ट एज ग्रेसफुली. ठीक है, तो हाउ टू बैलेंस विकृति? There is a method to balance Vikriti. Ashtang Chikitsa will give you that method to enhance Prakriti and balance the Vikriti. So then, next thing, when there is a regeneration, koi nayi cheez paida ho rahi hai, so it will expand, isn't it? Wo phailega. Ek shishu itna chota sa paida hota hai. There is a little infant which gets born and then the infant expands, isn't it? This expansion factor is called as samkhya. The real word for expansion is samkhya or proportionate expansion. This is called as proportionate expansion. Sahi tarike se santulit vistar. Isko kya kahenge? Santulit vistar. Suppose your one hand becomes long, the other hand remains short. Ek haath lamba ho gaya, ek haath chota reh gaya. Will you get joint problem in one of the shoulders? आपको एक shoulder में joint problem आएगी ना? So if you have one leg a little longer than the other leg, एक पाँव ज़्यादा लंबा है, दूसरा पाँव थोड़ा छोटा है, so you'll get knee pain in one leg. आपके एक पाँव में knee pain होगा. You'll get hip pain at one side of the hip. If your body is not aligned, the right side and the left side is not aligned, you will get a problem, neuromusculoskeletal problem. Agar aapki ek muscles khich gaye because of uneven expansion, skin dheeli ho jati hai na, skin becomes flabby when there is an uneven expansion. You get stretch marks, isn't it? You know what is stretch mark? You get stretch mark because there is an uneven expansion. असंतुलित विस्तार अगर होता है तो भी आपकी बॉडी में प्रॉब्लम आ सकती है. एट मसल्स, एट जॉइंट्स, आपकी मांसपेशियों में प्रॉब्लम आ सकती है, मांसपेशियां फट सकती है, आपके जॉइंट में प्रॉब्लम आ सकती है ना, वहां पे. सो डिस अलाइनमेंट, इफ यू सी एट दिस पॉइंट ऑफ टाइम, मोस्ट ऑफ द पीपल डू नॉट इवन वॉक स्ट्रेट. The way we are sitting, the way we are living our life, we don't even sit straight. Kitne log seedha baithte hain? You always take a backrest, isn't it? So there is always, there will be, if you don't use your body proportionately, there will be disalignment. Aur aapki joint problem disalignment ki wajah se bhi ho sakti hai. There are three basic disalignment that happens in the body. Teen basic disalignment hai. Nabhi, your navel can get disaligned. We call it dharan. Your chest can get disaligned. Aapki chhati disaligned ho sakti hai. That part is called as kaudi. And your legs can get disaligned. Aapke jaanghe disaligned ho sakti hai. That is called as nale in the local terminology. Nabhi, kaudi, nale. Now, if your nabhi, if your navel get disaligned, you'll get into digestive issue, metabolic issue. Aajkal diabetes bahut ho raha na? Aajkal diabetes bahut ho raha. Do you know one of the reason of diabetes is disalignment of the navel? But nobody is correcting it. If you have asthma or allergies, respiratory disease, corona is also a respiratory thing. People's respiratory capacity is going down because of the disalignment of kaudi or the chest factor, and the disalignment of the thighs or the legs will get you into hip problem, knee problem, ankle problem, sciatica, those kind of things. So what are you doing to balance it? Aap kya kar rahe hain isko balance karne ke liye? So ek kaam kar rahe hain, let's see how do we balance. Hum balance kaise karte hain dekhen zara. Apne daaye haath ko pakad le. Hold your right hand over the top and try to pull it. खींचने की कोशिश करें. Just pull on the left side. बाईं तरफ खींचने की कोशिश करें. When you pull, what do you do? ये जोर लगाने के लिए आप क्या करते हैं? You hold your breath. Yes or no?
सांस रोकी आपने? इवन इफ यू हैव टू अलाइन योर सेल्फ, वॉट इज द बेसिक की, वो कुंजी क्या है, वो चाबी क्या है? इट इज कुंभक, इट इज होल्डिंग योर ब्रेथ. सो इफ यू यूज ब्रेथ होल्ड इन अ पर्टिकुलर मैनर, यू कैन अलाइन द होल बॉडी. दैट इज वॉट वी टीच इन अष्टांग चिकित्सा, हाउ टू अलाइन योर बॉडी. एंड वंस योर बॉडी इज अलाइन, यू विल फील वेरी लाइट, आपको हल्का महसूस होगा. यू लूज एक्सेस ऑफ वेट, जो भी आपके शरीर में बचाने के लिए शरीर ने कुछ भी किया है वो आपका ठीक हो जाएगा. सो संख्या शरीर, दिस इज द सेकेंड फैक्टर. नाउ अगेन इफ यू हैव टू अलाइन और संख्या, इफ यू हैव टू करेक्ट द संख्या, यू हैव टू यूज कुंभक. नाउ लेट्स गो, लेट्स गो टू द थर्ड पार्ट, प्रमाण. नाउ वन मोर थिंग इन संख्या, वॉट आई वॉन्ट टू actually tell you that there is a way of doing a movement and holding the breath. Agar aapko tarika pata hai na, how to align, how you want to align your navel, how you want to align, how you can align your chest, agar ye tarika pata hai na, then only you will be able to align. So it needs a little commitment, ek thoda committed atmosphere chahiye hota hai uske liye. That is why we teach it in the class, hum class mein sikhate hain. Now that the fourth aspect, pramana sharira, prakriti vikriti sankhya pramana. Chauthe pe aage hum, pramana. Pramana means density. Iska matlab hota hai density, gurutva, bhar, density. Isi ko dhatu bhi kehte hain, we call it dhatu. There are different types of tissue in your body, isn't it? Aapke sharir mein alag alag tarike ke koshikaen hain. Like bone is very much dense. Haddi jo hai wo bahut bhari hoti hai. Your muscles is less denser than your bone. Aapki jo maspeshiyan hai wo उससे कम घनत्व है उसमें. और आपके फैट में एडिपोज टिश्यू जिसे कहते हैं, योर फैट मसल, वो योर फैट टिश्यू और एडिपोज टिश्यू इज वेरी लाइट कंपेयर टू द मसल्स एंड बोन्स. जिनके शरीर में मसल ज्यादा होगा उनका वेट ज्यादा होता है. पीपल हु हैव डेंसर बोन्स एंड मसल्स, देयर वेट इज हाई इवन दो दे आर लीन. वो पतले होने के बाद भी उनका भार ज्यादा होता है. सो देर आर डिफरेंट काइंड ऑफ टिश्यूज, देर आर, दिस इज कॉल्ड ए सप्त धातु. सेवन डिफरेंट डेंसिटी टिश्यू की है आपके शरीर में. देर आर सेवन डिफरेंट डेंसिटीज, टिश्यू ऑफ डिफरेंट डेंसिटीज. रस, रक्त, मांस, मेद, अस्थि, मज्जा, शुक्र, दीज आर सेवन डेंसिटीज. ये अलग अलग भार के टिश्यूज हैं. इफ द डेंसिटीज बिकम्स लेस, इफ यू लूज द डेंसिटी, योर ऑर्गन फंक्शनिंग विल नॉट हैपन प्रॉपरली. आपके अंदर जितने भी ऑर्गन है, हार्ट, लिवर, लंग्स, किडनी, ये जितने भी ऑर्गन्स है ना, इनको काम करने के लिए देयर इज अ डेंसिटी रिक्वायर्ड. सो वी आर लूजिंग ऑन द डेंसिटी ऑफ आर ऑर्गन. हमारी ऑर्गन वीक हो रही है. व्हाट इज डायबिटीज? योर पैनक्रियाज इज नॉट फंक्शनिंग प्रॉपरली, योर लिवर इज नॉट फंक्शनिंग प्रॉपरली. व्हाट इज हाइपोथायरॉइडिज्म? योर थायराइड ग्लैंड इज नॉट फंक्शनिंग प्रॉपरली, है ना? इट हैज ऑल्सो रिलेशन विद लिवर. व्हाट इज किडनी डिजीज? योर किडनी इज नॉट फंक्शनिंग प्रॉपरली. ऑर्गन डैमेज आजकल ज्यादा है. You will see more chronic disease are there, and organs are related disease. So how do you correct your organ? Suppose there is a joint pain due to liver dysfunction. Liver ke karan aapke sharir mein joint pain, inflammation. So you will have to correct the liver. Aapko liver theek karna padega. Is there a medicine to correct liver? No, there is no medicine to rejuvenate your organ. Aaj tak koi dawai nahi bani hai. आपके हार्ट को ठीक करने के लिए, आपके किडनी को ठीक करने के लिए, आपके लिवर को ठीक करने के लिए, आपके पैनक्रियास को ठीक करने के लिए, आपके लंग्स को, देयर इज नो मेडिसिन, देयर कैन नॉट बी अ मेडिसिन. दवाई हो ही नहीं सकती है. सो यू विल हैव टू वर्क इंटरनली. आपको अंदर काम करना पड़ेगा. अंदर आप काम कैसे कर सकते हैं? बाहर तो कर सकते. यू कैन डू एक्सरसाइज, यू कैन डू वेट ट्रेनिंग, इजंट इट? But people into sports and weight training and exercise, they also get diabetes, they also get heart attack. 40 साल के जवान जो है वो bodybuilders, वो heart attack आ रहा है. Exercise cannot rejuvenate your organ. Exercise से आपका heart strong नहीं होने वाला. So how will it happen? ये होगा कैसे? Should we do a little experiment? एक experiment करें. Now keep your left palm like this. अपने बाएं हाथ को ऐसा रखें, दाएं मुट्ठी बांध ले दाएं हाथ से. Make a fist from the right hand. Keep your left palm like this and try to push your left palm very hard. Zor se dhakka dijiye apne baayi hatheli ko. Push kijiye.
जोर से पुश कीजिए. हाउ डू यू क्रिएट दिस स्ट्रेंथ ऑफ पुशिंग? ये जो शक्ति आप क्रिएट करेंगे, जो स्ट्रेंथ पैदा कर रहे हैं धक्का देने का, कैसे कर रहे हैं? यू आर होल्डिंग योर ब्रेथ बिहाइंड. करके देखिए दोबारा, अगेन, डू इट अगेन, सी, पुश इट हार्ड. यू होल्ड योर ब्रेथ, सांस रोकते आप, बट सांस रोक के बाय होल्डिंग द ब्रेथ, वेयर आर यू क्रिएटिंग द ट्रिगर? वो ट्रिगर कहां, वो एफर्ट कहां क्रिएट कर रहे हैं? यहां पे कर रहे हैं एफर्ट, बाहर कर रहे हैं, एक्सटर्नल एफर्ट डाल रहे हैं ना. यू आर मेकिंग एन एक्सटर्नल एफर्ट बाय होल्डिंग योर ब्रेथ, यू आर मेकिंग एन एक्सटर्नल एफर्ट. सो व्हेन यू लिफ्ट समथिंग, कोई भार आप उठाते हैं, सो हाउ डू यू लिफ्ट वेट? वेट कैसे लिफ्ट करते हैं? यू होल्ड योर ब्रेथ. यू कांट लिफ्ट वेट विदाउट होल्डिंग योर ब्रेथ. यू होल्ड योर ब्रेथ एंड यू, व्हेन यू लिफ्ट वेट विद द राइट हैंड, सपोज कीजिए आप दाएं हाथ से वेट उठा रहे हैं, द ट्रिगर गोज टू द राइट हैंड मसल्स, दाएं हाथ के मसल में ट्रिगर चला जाता है, एंड दिस बिकम स्ट्रॉन्ग, योर राइट हैंड मसल ग्रोज. ऐसा ही होता है ना, बॉडी बिल्डिंग ऐसा ही होता है ना. दिस इज वॉट हाउ वेट ट्रेनिंग एंड बॉडी बिल्डिंग हैपन्स, इजंट इट? सो बाय होल्डिंग द ब्रेथ यू आर क्रिएटिंग एन एक्सटर्नल ट्रिगर. नाउ वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट ऑफ दिस वेबिनार, यू होल्ड योर ब्रेथ एंड डू नॉट मूव योर बॉडी, वॉट विल हैपन? अब सांस रोक लें, अपने शरीर को बिल्कुल ना हिलाएं, क्या होगा? वॉट विल हैपन? यू आर नॉट क्रिएटिंग एन एक्सटर्नल ट्रिगर. अब बाहरी दिशा नहीं दे रहे इसको, तो कहां जाएगा ये डायरेक्शन, कहां जाएगा? इंटरनली योर हार्ट रेट विल इंक्रीज, आपके हार्ट बीट से हो जाएगी ना, गर्मी लगने लग जाएगी शरीर, यू स्टार्ट स्वेटिंग आफ्टर सम टाइम, पसीना आ जाएगा. वेयर डिड द ट्रिगर गो? इनसाइड. So by breath hold, you can create an internal trigger. Can you direct it towards your heart, towards your liver, towards your kidney, towards your thyroid, towards the other organ and make it strong? Iske alawa koi chara nahi hai, dekh lijiye. How you made one hand more stronger than the other? Ek haath kaise aapka zyada taakatwar ho gaya dusre se? Because you worked with that hand more, isn't it? Aapne us haath se zyada kaam kiya. And how did you work? Breath hold and direction. Breath hold and direction. That hand became strong. So if you do breath hold and direction inside, that organ will become strong. This is the only way. There is no other way. So how you can make rejuvenate your liver? How you can make your liver strong? How you can make your heart strong? By us creating a specific direction. This is Kumbhak therapy, which is a part of Ashtang Chikitsa. So how do you correct the Pramana Sharira or the organ body? By creating an internal trigger. ठीक है, तो और दूसरा तरीका, there is no medicine for that. कोई दवाई नहीं है उसके लिए, and there cannot be a medicine. कोई दवाई बन नहीं सकती. So at this point of time, everybody's organ is getting weak. Not even people like you, for youngsters also, छोटे बच्चों के भी organ weak हो रहे हैं. इस वक्त ये जरूरी है कि अंदर अंदरूनी काम किया जाए. It is important to work inside and rejuvenate your organ, make your organ strong. Now let's come to the other part, which is marma. Your organ, muscles, bones, they all work together, isn't it? Aapka heart, aapke muscles, your nervous system, muscles, bones, they all work together. If you take out heart, you will not be able to move. You will not be able to live. If you take out liver, you will not be able to live. So they all work together. So there are junctions. Aisi jagah hai jahan pe ki मूवमेंट होती है. देर आर जंक्शन, मसल एंड नर्व जंक्शन, मसल एंड बोन जंक्शन, टू बोन्स एंड देर इज अ जंक्शन. ऐसा ही है ना, दो हड्डियों के बीच में एक जोड़ है. ऑर्गन आपकी आंतों के बीच में, लंग्स, ऑर्गन्स एंड द एक्सटर्नल बॉडी इज कनेक्टेड. ये सब जुड़ी हुई है कहीं ना कहीं जुड़ी हुई. ये जो जंक्शन पॉइंट है, दिस जंक्शन पॉइंट ऑफ द वेरियस ऑर्गन्स इज कॉल्ड एज मर्मा. If this junction point is okay, lubricated and flexible, you can perform better. अगर ये junction point ठीक से काम कर रहे हैं, ठीक से movement कर रहे हैं, तो आपका शारीरिक movement ठीक से होगा. Your organ function will happen properly. So these are called marmas. So marma needs a constant rejuvenation. इनसे इनको कॉन्स्टेंटली एक तरीके से मूवमेंट देना पड़ता है. टू कीप इट फाइन, वी नीड टू एक्चुअली मेक द मूव इन अ पर्टिकुलर वे कॉन्स्टेंटली.
For example, I'm giving another example. If your marmas are not functioning, there are two kinds of circulatory movement in your body. Aapke shareer mein do tarike ka movement ka, blood circulation and lymph circulation. Aise maan ke chaliye, just think about it. There are tissues and cells. Aapki koshikaye hain. The waste product gets thrown out of their walls. Wo apne bahar apna waste chhod dete. And by movement of tissues and cells, these waste product comes to a certain place called joints or lymph node. Angrezi mein unko lymph node kehte hain. All your joints are lymph node. Aap aise cut karte hain to awaaz aati hai na? If you just tense the joints, there will be a sound. Tak se awaaz aayegi na? Kya hua? Gases release. There is a release of gases and toxins. So it only happens through movement. Wo bina movement ke nahi hoga. Blood circulation can happen without movement. Because there is a pumping organ. Ek heart hai jo blood circulation karwa raha hai. Lymph ka koi circulation nahi karwa raha. It will only happen by movement of the body. So if you move the body in a particular way, these toxins, they go out of the body. There is a constant rejuvenation of cells. Internal environment saaf banega aapka, tabhi there will be prakriti, new cellular form, better cellular formation. Agar wo environment theek nahi hoga, to wrong cellular formation called, and this is called as cancer. Galat cell bante hai to, cancer kehte hai na usi ko. So, because of an internal environment, cancer happens because of a cancerous environment. Aur uske liye, if you want to come out of that, then there should be constant rejuvenation of marma. So, isme hum, marma ashtang chikitsa mein, there is a part in ashtang chikitsa, there is a part called as anganyasa and marma vinyasa, which actually works upon, there is a particular movement in a particular way with a particular kind of breathing. It's a part of ashtang chikitsa. Now go a little further. Now everything is ready for functioning. Na? Tissues, organ, joint, marma, sab kuch tayyar ho gaya. Now you function, you live your life. You do movement, you do function. Kaam hota hai na? So function, there are three things which are attached to function. Teen cheene hai function ke saath mein jude. Material, energy and movement. Function means three things. Material, energy and dynamism. इसी को कहते हैं कफ पित्त वात. This you must have heard of. आजकल तो बहुत सारी यूनिवर्सिटी चलती है, WhatsApp यूनिवर्सिटी, Facebook यूनिवर्सिटी, YouTube यूनिवर्सिटी. So everybody is educated. You know, at least you must have heard of this word called Vata Pitta Kapha. Most of the people do not know what it is. They try to make an idea, but material, energy and dynamism, Kapha Pitta Vata. Most of the problem is attributed to dynamism. Vata dosh zyadatar problem ke saath mein joda hua hai. So what is your joint problem? What is it called as? Vata dosh. Right? Movement ko aap control kaise karte hain? What is vata? Movement. Vata also creates pain. So movement, how do you control movement? If you want to move your hand, how do you control the movement? Agar aap aise aise tezi se haath hilaye, dekhiye piche, apne piche dekhiye. How do you control this movement? By holding your breath in a particular manner. Apni saanson ko ek tarike se chalate hain iske liye. Yes or no? You control your movement by holding your breath. Without holding your breath, you cannot control your movement. So vata dosh se bahar aana hai to kya karna padega? If you want to come out of vata dosh, what you need to do is control your movement. Kumbhak karna padega ki nahi karna padega? There is no other way. If you apply joint pain relief sprays or some gel, usse kya hoga? Temporary, you'll get a joint pain relief. Temporary, it's a little temporary. Kya aapka ghutna theek ho jayega? No, it will not happen. So if you want to really have a control over the movement of your body, over your life, then you must practice kumbhak. Koi aur chara hai nahi. So dosha sharir ko, if you want to correct the dosha imbalances in your body, the most potent way is kumbhak.
Other ways are also available, but they are less potent. There are medicines, all the herbs, Ayurvedic herbs, they do vata pitta kapha balance, but to a certain extent. Keval ek extent sa hi kar sakte hain. They can be a little help, but they cannot be cure, rejuvenation. If you do kumbhak for 3 years, you will become 10 years younger. This is called as rejuvenation. So neuro problem, usually kehte neuro problem, somebody was talking about so what people were talking about, spondylitis and what else, neuro problem. Now something called as drop foot, neuropathy, hai na? ये चीज आपने सुना होगा, यू मस्ट हैव हर्ड ऑफ दीज थिंग्स. तो न्यूरोपैथी अपन सुना, यू डोंट हैव अ कंट्रोल, पार्किंसन अगेन अ न्यूरो प्रॉब्लम. देर इज न्यूरो डीजेनरेशन, डीजेनरेटिव डिजीज, विच द डॉक्टर विल से इट डजंट बिकम फाइन, इट डजंट, नो, देर इज नो सोल्यूशन फॉर दैट. देर आर समटाइम्स ऑटो इम्यून डिसऑर्डर ऑफ नर्वस ओरिजिन विच फॉर विच देर इज नो सोल्यूशन, कोई सोल्यूशन है ही नहीं. So I'll tell you some examples. मैं आपको कुछ example बताता हूँ. So there was a person who was suffering from paralysis. A 64-year-old, 65-year-old professor of Delhi University, or some associate Delhi University का कोई college है उसमें. So he suffered a paralytic stroke and lost sensation in one part of the body. He started doing kumbhak. In 3 months' time, he regained the sensation by almost 95% on that part. Now another example, there was a marathon, there is a marathon runner, she is a lady, a lady marathon runner. She started developing drop foot, uncontrolled legs, she couldn't control her legs. Suddenly uska marathon sab band ho gaya. She was almost like stuck at one place. She started doing kumbhak. And after 4 to 5 months, she reported, I am preparing for next marathon. So there was a person who was suffering from myasthenia gravis, where the muscles are not in control. Aankhein padakti rehti hain, muscles hilte rehte hain. They are in always fluctuating mode. He started kumbhak, and in 3 months' time, he reported that it's gone maximum, like it's gone about 80 to 85% is gone. Another person who was not able to speak for more than 2-3 words, he was not able to speak, uska voice box related issue tha. It is also a neuro origin. So he started kumbhak. In 4 to 5 months time, he said, I can talk for long now, main kafi samay tak bol sakta hu jo pehle nahi bol sakta. So these are examples of people who have done kumbhak and they have come out of the problem of neuro origin. I'm talking about problems you are talking like Parkinson, paralysis and neuropathy. You can actually revive, your whole nervous system can revive. Let's get to the second last part or the seventh sharira. It is called as garbha sharira. Garbha means a quality. The Sanskrit word garbha means a quality of environment, an environmental quality. So garbha fundamentally is called as quality, and the quality can be created by something called as samskara. Samskara is a way of creating quality. So garbha means quality. Garbha quality or genetics are correlated. I'm talking genetics. When you say garbha sharira, it is your genetics. Your genetics is responsible for your personality, for the quality of your body, how much your body has potential, in what direction, in what vertical. It is your genetics, isn't it? This is called as garbha sharira. The garbha sharira gives you the genetics. Can you correct your genetics? It has also some relation with what you call as karma.
When we say samskara, it is called as related to what you have done. So your genetics is also what you have done. Your genetics is also what you have done. So can you correct your genetics? Yes, 99% of your genetics can be changed. Now the modern research says 99% of the total genetical quality is epigenetics, changeable genetics, variable genetics. You can actually change your genetics. So earlier theory of genetics cannot be changed is now burst, is now been bursted. So now you can change your genetics also. If the doctor says, oh, you have a problem because of your genetics, then tell the doctor, please change my genetics, because modern research says genetics can be changed. But they are thinking of stem cells, which is not the right way to approach genetics. I'm telling you, Kumbhak is a way to change genetics. When you do Kumbhak, you are actually applying epigenetic triggers inside the body, which will change your genetics. And that's why people into diabetes, they drop their medicine. People of who have blood pressure issues, they don't need a medicine to control their blood pressure. Whatever genetics you say or what is being said in the world today can be changed. But you have to do certain things in a certain way. Only then it will happen. The last part is Srishti Sharira. Eighth Sharira is Srishti Sharira. Srishti means what? In which you are sunk. Like Srishti for a fish is the sea. Ek machli ke liye samudra Srishti hai. So the water around her is Srishti for her. So for human being, the cosmos, ye Brahmand is Srishti. So it applies lot of forces. Na? What is environment? What is universe? Lot of forces acting. Na? You walk on earth in the force which is called as gravity. Gravity pulls you down constantly. Within this gravity, you walk. So you make an effort against gravity and then you walk. There is a very high environment or the pressure of this atmosphere. Atmosphere ka pressure hai na aapke upar. Uske bavajood bhi aap move karte hain, chalte hain, sab kuch karte hain. You do everything. So this is Srishti. The forces of environment is Srishti. Now I am bringing up something very, very unique and important. Now suppose gravity pulls you down. You know this, gravity pulls you down. Why do you grow tall? Gravity jo aapko niche khichta hai na, gurutvakarshan aapko niche khichta hai. Aap lambe kyon ho jate hai? Ek ped upar kyon ug jata hai? Why a tree grows up? Why a bird flies? Because you must be applying a force opposite to gravity. Yes or no? Aap zor laga rahe honge gravity ke viruddh. Aap jante bhi nahi hai. You don't even know, notice. But you are applying a force opposite to gravity. Suppose kijiye, aapke andar this force becomes weak inside you. Gravity ke opposite force lagana kamzor ho gaya. Aapko kaisa feel hoga? How will you feel in your body and mind? You'll feel heavy, pulled by gravity. Aap utha nahi payenge na, halka mehsoos nahi kar payenge. You'll not feel light. How will you feel? Heavy. Upar nahi utha payenge to niche heavy feel karenge. Where will the heaviness impact? Ye heaviness kahan asar karega aapke? Joint pe? It will impact the joint? Yes or no? This heaviness is called as stress. S-T-R-E-S-S. You talk about stress. But aapko malum nahi hai stress kya hai? You think situation creates stress? No! Put 10 people in the same situation. 5 will get stressed, 5 will not. It is not the situation. It is your inability to handle a situation creates stress. Aapki kshamta nahi hai agar kisi situation ko handle karne ki, tab aapko usme stress hoga. So are you doing anything to increase your capability and the capacity to handle situation? No, you are not doing it. So I talked about one force. Ek force ke baare mein baat kiya. The upward force is called Udana. In Kumbhak Kalachar, in Kumbhak Vigyana, we call it Udana. Isko hum Udana kehte hain. Have you heard of this word Udan? Udan suna hai naam aapne? Udna, Udan. This has come from the root Udana. That means opposite to gravity force. There are 84 forces which you are struggling every moment from, through. 84 alag alag forces mein aap kaam karte hain. Your organs function according to these forces.
सो विच फोर्स हैज गॉन वीक इन यू बिकॉज ऑफ विच यू हैव गॉट इनटू वन प्रॉब्लम. आपके अंदर कौन सा फोर्स वीक हो गया जिसकी वजह से आप प्रॉब्लम में आ गए. दैट इज वॉट वी डायग्नोज इन प्राण शक्ति डायग्नोसिस. यही प्राण शक्ति डायग्नोसिस है. वी फाइंड आउट द फोर्स विच हैज बिकम वीक इन यू एंड बिकॉज ऑफ दैट यू हैव गॉट इनटू वन प्रॉब्लम एंड देन अनदर एंड देन अनदर एंड देन अनदर. दिस इज द रूट कॉज. सो वी डू प्राण शक्ति डायग्नोसिस एंड इन द 9 weeks यू लर्न द बेसिक मॉड्यूल एंड यू गेट एन एक्स्ट्रा क्लास वेयर द होल मॉड्यूल गेट कस्टमाइज अकॉर्डिंग टू योर सिस्टम. 9 हफ्ते तक आप एक मॉड्यूल सीखते हैं. देर आर 3 things इन दैट मॉड्यूल विच एक्चुअली टेक्स केयर ऑफ ऑल दीज 8 aspects. ये 8 चीजों का वो ध्यान रखता है. 3 चीजें हैं. द फर्स्ट वन इज कॉल्ड एज अंग न्यास. द सेकेंड वन इज कॉल्ड एज हठ विन्यास. द थर्ड वन इज कॉल्ड एज कुंभक थेरेपी. सो इन 9 weeks यू लर्न दिस मॉड्यूल ऑफ 3 steps एंड देन you get an extra class of customization where we diagnose you and customize the whole module according to your system and problem. This is Ashtanga Chikitsa. So it takes care of all the sharira. Sharira means body and mind complex, prakriti, vikriti, sankhya, pramana, marma, dosha, garbha, srishti. And it's a cycle. It's a cycle. So if you work upon the body, see, you will never get a magic pill. If you wait for eternity, you'll not get a magic pill. Koi magic dawai nahi ban sakti sharir ke liye. Why? Because this body is, first of all, not designed for chemical medicine. Is your body designed for chemical medicine? No, your body is not designed for chemical medicine. Jab aap एक पेट्रोल की गाड़ी लेते हैं तो डीजल डालते हैं उसमें. वुड यू पुट डीजल इनटू अ पेट्रोल व्हीकल? नो, नॉट, नेवर. कॉमन सेंस, इट इज डिजाइंड फॉर पेट्रोल. सो व्हेन योर बॉडी इज नॉट डिजाइंड फॉर केमिकल मेडिसिन, वेयर डज दिस कॉमन सेंस गो? ये कॉमन सेंस कहां चला जाता है इस समय जब हम अपने शरीर को इस्तेमाल करते हैं? दैट इज व्हाई मोर मेडिसिन मोर डिजीज इन द लास्ट 50 years. एनफ एग्जांपल, इजंट इट? सो you must work upon this body is magical. Let me give you this guarantee. Ye sharir bahut magical hai. Ye theek karta apne aap ko. This is the only gadget which is self-corrective or it corrects itself. Ye khud ko theek karta. Aap mauka dein isko. You empower your system and you'll see magic happening in your life. So it is important. Wherever you invest your time, money, फोकस, दैट थिंग ग्रोस. आपने दवाइयों पे इन्वेस्ट किया पिछले 50 सालों में, कितनी बढ़ गई, वो आपको रूल करने लग गए. आप हेल्थ पे इन्वेस्ट कीजिए. जस्ट इन्वेस्ट इन हेल्थ एंड यू विल सी योर हेल्थ विल इंप्रूव. नॉट ओनली योर हेल्थ, द हेल्थ ऑफ नेक्स्ट जनरेशन विल इंप्रूव. सो इट इज आवर रिस्पॉन्सिबिलिटी दैट वी फोकस ऑन दिस ब्यूटिफुल सिस्टम दैट वी हैव बीन गिवन और गिफ्टेड विथ एंड transform our lives, make our lives better. So I'll stop here. Yahan pe main rukunga. So the team will take you forward. Team aapko aage batayenge. Thank you so much for listening to Swamiji patiently. Now I would like to invite Dr. Gorukanti ma'am to share her journey of Ashtanga Chikitsa. Dr. Gorukanti? Am I audible, Dr. Gorukanti? Do you spell the name? Okay. Gorukanti. Yes, she is there. Saraswati Devi Gorukanti, ma'am. Saraswati Devi Gorukanti, ma'am. Can you hear me? Okay. Thank you so much, doctor, for joining us here.
So she's a gynecologist doctor. Ma'am, there's some echo. Saraswati, ma'am. Yeah, some sound is coming. You have two mics on. Are you logged in from two devices? Hello? Yes, ma'am. We can hear you. Yes, ma'am, you're audible. Ma'am, please unmute yourself. Rashna ji, do we have another participant? Raghunath Tiwari sir, you can join in since Saraswati ma'am has some issues. Raghunath sir, are you there? Yeah, I'm there. Yeah, so we'll put you on spotlight. So we'll take up Saraswati ma'am just after you. So in the meanwhile, her mic is getting adjusted. Yes, sir, you can start. Yeah, I joined this Kumbh program in the month of February. I didn't know anything about this, but I saw it on Facebook and I got curious to know more about this. And initially, it appeared that the 3 months duration is too long and it's going to be difficult to continue with the classes. But as it progressed, I started enjoying it more and more, and we keenly, even my wife had joined the same program, and we both keenly waited for the bi-weekly classes. Now, to come back to the experience that we had, I personally joined for, though I had numerous problems, but the key concern was neuropathy. To be more technical, to use more technical term, peroneal neuropathy, which means that I had the, in layman's term, foot drop, extreme numbness in my right toe, which makes me, you know, lose control over my leg, and also many times I fall down because I don't have full control over my right leg and movement. So that was my key concern why I joined. I also had problem related to my prostate. It sounds a little awkward to say this in the open forum, but I had to frequently, you know, rush for urination, and I was barely able to control it. I had to rush. So that was very embarrassing at times. Then I had frozen shoulder, and also a very chronic, almost 20-year-old skin problem. Now, yeah, but before I forget that, way back in 1998, I was operated on my spine. There was a prolapsed disc between L4 and L5. Thereafter, I had a normal life. 2019, it again re-erupted and I had severe pain. And the MRI showed that I had severe problem between L3 and L4. And all my disc had dehydrated. The extreme pain troubled me almost for 3 months. The doctor gave me some injection. The pain subsided. I started going to physiotherapy. It gave some relief. But it resulted into, you know, the neuropathy. My neuro degeneration happened. And I developed this peroneal neuropathy. For the last 3 years, I have been struggling, doing daily exercise, going to physiotherapy. It has given me some improvement, but not much.
Now, because of the spinal surgery in 1998, I was strictly advised not to bend, not to lift weight. So I had, you know, virtually forgotten that I can bend also. I would never bend. So during this Kumbhak classes, there is set of exercises where one has to Krishna Pada Vinyas particularly, where one has to bend and twist and turn. So I was scared. I was scared how am I going to do it? I protested that I can't do it. I've never tried bending in the last 20 years. Also, I never tried to sit on the floor. But surprisingly, as the classes progressed, not only I used to sit comfortably for say almost 1.5 hour classes on the floor, I also very quickly got into a convenient status, doing all those vinyasa without any problem. Now, the best part of it is I bend, I do all the movements comfortably, and I have absolutely no fear. For 20 years, I have not done any forward bending exercise, never sat on the floor, which is gone now. So that is the biggest advantage for me, or biggest relief for me. The peroneal neuropathy has not improved much, but I'll blame myself, because after the course got over, I went out and I have not been able to exercise regularly for the last 1 month. But I have profound belief that it's going to help me once I resume the regular classes, regular exercise. Prostate, I find a big relief. My urination is very much in control. The frequency has got reduced substantially. Frozen shoulder has almost disappeared. It is not there. The skin problem has not improved. It is there. So that in nutshell is my experience. I am profoundly grateful to the entire team, particularly to Swamiji and all the mentors who helped us gain knowledge about this Kumbhak therapy and helped us during the course of the program. Thank you, Ms. Neha. Thank you so much, sir, for giving your time. Now, Dr. Saraswati, ma'am, please unmute yourself. Yes, ma'am. I'm muted, madam. Hello, ma'am. Yeah, now we can hear you. Thank you so much, Dr. Ma'am. Namaste. Madam. Namaste. Unable to see the video. Unable to see the video. We are able to see, ma'am. You can continue. Yeah, I'm able to see. Yes, yes. We are able to see. Yeah. Dhanyawad to Swamiji and thanks to my mentors. Sir, namaste. My name is Saraswati, age is 68 years. I went to a lot of problems. I met three times a road accidents, so upper femoral bone. Then the last 6 months back, I developed incontinence of the urine because of doctors told, because of this L5 and sacral reason, there is some gap, it is pressing the nerves, that may be cauda equina, some syndrome I like that. So they said it is very difficult to control the urine. Better you go for the skin operation. So I'm searching for the other than the operations. So I came to know this Ashtanga Chikitsa. I want to try this Chikitsa. Then this is a 10th week of my practice. After 2 weeks only, I have control over the bladder. I can hold the urine up to 1 to 2 hours. Before, just 5 minutes is a maximum time to hold the urine. So I'm thanks to the mentors and Swamiji. That is my experience. Hello, ma'am. Okay. Thank you, Saraswati, ma'am. Rachna ji, she had a power cut. So she has been locked out. Thank you, Saraswati ma'am, for sparing your time. And sir, first the unmuting is a problem, sir. Why I don't know.
I opened no my also. No, no problem, no problem. I missed no. all that. Okay. Thank you, sir. Thank you. Can I leave? Hello? Yeah. Yes. Okay. So we'll share the program details now. And okay. Just give me a few seconds. I'll just share my screen so that we can get to know the details of the program. Let me share my screen. Okay. Just a few more seconds. Okay. Can you see my screen? Can you type a yes if you can see the screen? Okay, great. All right. So let's get to understand the details of the program, which a lot of you may be waiting for. Jaldi se hum jaan lete hain, pura program ka details kya hai, kab classes hain, timing kya rahega. First of all, it's a guided program which is conducted online by trained Kumbhak mentors. Ye ek guided program hai jo expert Kumbhak mentors hai, Swamiji dwara trained hai. Please don't scribble on the screen. Please do not. It creates a lot of disturbance. Let me just erase this. Okay. So ye Kumbhak mentors Swamiji dwara trained hote hain. Ye aapki classes conduct karate hain. There are three modules in the program called Vat, Pit, or Kaph. Module 1, 2, and 3. Duration of each module is 21 days or 3 weeks. So, total duration of the program is 63 days. 9 hafte ka pura program ka program ki avdhi hai. If you see here, I have written 9 plus 1. Why 1 week extra? We'll get to understand in a short while. Ek hafta extra kyu hai, ye hum thodi der mein jaan jayenge. Total classes jo hai, 2 live class hongi har hafte. There'll be 2 live classes every week. One will be the learning class or the main class, and one will be the mentoring or the practice class. Ek live class, 2 live class rahengi, jisme se ek main class, ya learning class hum bolte hain usse, aur ek practice class rahengi. What are the next steps? You pay the program fee, and there's a special webinar pricing for people who have stayed back. After that, you fill the participant onboarding form, and then you start attending your classes, starting with module 1 or the VAT. Total classes, module 1, 6 classes, module 2, 6 classes, and module 3, 6 classes. So total 18 classes. And if you see here, I've written 18 learning classes plus 1 customization class. What is this customization? Swamiji talked about in the video also. We'll understand in detail. So total engagement is of 10 weeks. Aap hamare saath total 10 hafte tak rahenge. Batch 131 batch is starting on 22nd May, which is a Monday at 6 p.m. 22 May ko जो एक सोमवार का दिन है 6 बजे शाम को बैच 131 शुरू होगा. मेंटर क्लासेस ये सब डिटेल्स हम शेयर करेंगे WhatsApp ग्रुप में और चैट में भी. सो आपको क्लियर आईडिया हो जाएगा. व्हाट इज द क्लास एक्सपीरियंस लाइक, क्लास का कैसा एक्सपीरियंस रहता है. जैसा कि आप समझ चुके होंगे ये लाइव सेशंस है. दीज आर लाइव सेशंस व्हिच आर कंडक्टेड ऑन द Zoom ऐप जस्ट लाइक यू आर वाचिंग द वेबिनार ऑन Zoom. सो द क्लासेस विल आल्सो बी कंडक्टेड ऑन Zoom. Mentors watch all the participants. Since it's an online program, so many people have questioned that how will we know, how will they know that they are doing the kriyas correctly or not. So that's our expertise and that's our responsibility.
are meant, so that's the reason you have to keep your cameras on. आपको कैमरा ऑन रखना होता है क्लासेस में ताकि हमारे जो मेंटर्स हैं वो आपको देख पाए और आपको वहीं पर फीडबैक दे पाए, आपको वहीं पर करेक्ट कर पाए. Then there'll be written instructions in English and Hindi. Hindi और English दोनों में लिखित निर्देश आपको दिए जाएंगे. और सेशन रिकॉर्डिंग, जो क्लास लाइव होंगी उनकी रिकॉर्डिंग भी आपको बाद में अवेलेबल कराई जाएगी. द क्लासेज विल बी रिकॉर्डेड एंड मेड अवेलेबल लेटर ऑन फॉर व्यूइंग और वॉचिंग अगेन. विल बी अ लॉट ऑफ एक्स्ट्रा थिंग्स लाइक मेंटल प्रैक्टिसेस, यूनिक डाइट पर्सपेक्टिव. माइंड यू, दिस इज नॉट अ डाइट प्लान, दिस इज अ डाइट पर्सपेक्टिव. You'll get a video from Swamiji in which he'll be guiding you as to how to use food in a way that it does not harm your body. किस तरीके से खाने को बनाना है, पकाना है ताकि वो हमारे को नुकसान ना करे. Then there'll be simple detox processes and a lot of knowledge will be shared during the course of the program. Now, before I talk about the fee that is payable, I'd like to take your attention to the yearly expenses that we may already be doing. A lot of people may already be doing just to manage the disease that you're into. ये कुछ numbers यहाँ पर दिए हुए हैं जिसमें जो already आप problem है, जो health issues है, शायद उसके ऊपर कुछ इतना खर्चा कर रहे होंगे. तो जान लेते हैं क्या क्या होंगे. जैसे doctor fee 6,000, ये yearly figures है. साल भर की सालाना शायद इतना खर्चा हो रहा होगा. और हम क्यों शेयर कर रहे हैं वो थोड़ी देर में आप जान जाएंगे. डॉक्टर फी कुड बी 6,000 to 12,000 एवरी ईयर. फिजियोथेरेपी अगर कराते हैं तो 12,000 से 30,000 का खर्चा शायद होता होगा. देन मेडिसिन मे बी कॉस्टिंग अनदर 15,000 to 30,000. सो इफ यू टोटल ऑल ऑफ दिस 33,000 to 72,000 यू कुड ऑलरेडी बी डूइंग जस्ट टू मैनेज योर डिजीज. I'm sorry. Before I share the program details, it's very important to know who this program is not for, so that ye clear ho jaye ye kin logo ke liye program hai. This program is not for people who are looking for a magic pill and want results tomorrow only. Katyani ji, please do not do anything on the screen. It distracts the whole presentation. Please refrain. See, we understand that when you're into pain, the patience goes down very, when you are into a health issue, patience goes down. But after everything is said and done, we just wanted to make it clear that since you didn't get into the problem overnight, it won't go overnight also. And this is not for those who are not ready to work on their body, because it will require about 80 to 90 minutes every day to do your daily kriyas. Okay, so this much time will have to be given to do your daily kriyas they'll be taught to you in the program. So you need to have this much of time. So if you don't have this much of time, then this program may not be for you, because many people I talk to, they have very scarce time. So if this is something important to get out of your disease, then I'm sure you'll be able to find time for yourself. And this program is not for those who are impatient. Again, ye hum cover kar chuke hain. And this program is not for people who are looking for a free treatment or just some tips. ये थोड़ा मैं डिटेल में बताना चाहूंगा. काफी लोग हमें बताते हैं कि आपने तो एडवर्टाइज फेसबुक पे जो एडवर्टीजमेंट थी उसमें कहा था कि फ्री ट्रीटमेंट है, लेकिन ऐसा नहीं है. जो वेबिनार आप अटेंड कर रहे हैं वो फ्री है, बिकॉज ये इंट्रोडक्टरी है. It's an introduction to Ashtanga Chikitsa. So that's why this webinar is free, because we are telling about this therapy, because it's a unique therapy, it's a new therapy to the world. So the webinar that you are attending is free. The treatment is not free, because that's a guided program. Okay. So please don't ask me later on. So just wanted to make it clear here.
And this is not for those people who are looking for some tips only. Because most of the participants that we see and we talk to, they're just attending the webinar, and they're attending many webinars just to pick up some tips. But let me, for your information, let me tell you that any kind of permanent solution does not work on tips. Agar tips se kaam hota ho, hona hota, to YouTube mein hazaaron laakhon videos hai. Aur tips hi tips hai uske upar. But aisa nahi hota hai. Just like, agar jaise education ki baat kare, aap bachchon ko school bhejte hain, college bhejte hain, balki information to sare YouTube mein bhi hai. To kyun bhejte hain? Because wahan guidance hoti hai. Right? So similarly, these kriyas, this program is to be done under guidance. Right? So that's why if you're looking for a long-term solution, you have to do the complete program. Just don't, koi tips isme di nahi gayi hain. Swami ji ne koi tips nahi di hain. Because we understand, tips se kaam nahi hota hai. You have to start from zero and go through the whole program. Now, what all you get in the program? First, Pran Shakti diagnosis for root cause determination. This alone could be worth the whole fee of the program. Why? Because this, through this Pran Shakti diagnosis, which is a unique diagnosis, and it's the only diagnosis of its kind on the whole planet. Ye hota kya hai? Thoda detail mein baat karte hain. First of all, this is an online diagnosis. And secondly, this is a non-medical diagnosis. So both the things are maybe very sounding very strange to you. Ye hota kaise hai? You'll get a form and you'll be asked to do some experiments on your breath and emotion. Aapko ek form milega aur aapko kuch sawal puche jayenge aur aapko kuch experiment karne ko bola jayega apni saans ke upar aur apne emotions ke upar. Aur wo record karna hai apne form ke andar. Second thing that you'll be doing is you'll be writing about your health issues in detail. And third and last thing that you'll be doing is you'll be uploading a selfie photograph. Teesri jo cheez aap karenge, apni selfie photo upload karenge, jisme face clear dikhta ho. But there have to be no specs on the eyes. Aankhon pe chashma nahi hona chahiye. And in case of ladies, no makeup also. When these three things reach Swamiji, he is able to determine the root cause. If you remember in the video, Swamiji talks about the 84 forces. So through this diagnosis, he is able to know which force out of these 84 forces has become weak, due to which you've landed in your current health issues. Right? Then, weekly, there'll be one main class of 60 to 90 minutes. Why 60 to 90? 60 is the actual duration. Then we take up questions. क्लास के बाद जो लगभग एक घंटे की होती है उसके बाद लोगों के सवाल और उनके डाउट क्लियर किए जाते हैं तो इसलिए कुछ और 20 से 30 मिनट उसमें लग सकते हैं सो टोटल ड्यूरेशन बिकम्स अबाउट 90 मिनट्स सेम फॉर प्रैक्टिस क्लास आल्सो 60 टू 90 मिनट्स ड्यूरेशन एंड देन ऑनलाइन कोर्स एक्सेस फॉर 6 मंथ्स ये ऑनलाइन कोर्स एक्सेस क्या है ये ऑनलाइन क्या है ऑनलाइन कोर्स क्या है लाइक आई टोल्ड यू द क्लासेस आर रिकॉर्डेड And these recordings will be uploaded to the course dashboard for which you'll get a login ID and password. All these class recordings will be saved there, which you can watch again and again and again to understand better. So this course access will remain with you for 6 months. After your program is over, after that 6 months you get And that is enough time to learn all the kriyas by heart. Inko sabhi 6 mahine kafi samay hota hai. Sabhi kriyaon ko achche se yaad kar lena aur seekh lena. Then videos of all kriyas done in the class. How this is different from the last point. The last point was about the class recording, which is of about 90 minutes duration. But this point is about videos of separate kriyas. Let's say some kriya is taking 2 minutes, some is taking 10 minutes, some is taking 20 minutes. So you need not watch the complete 90 minutes duration of the class to watch just a small kriya, which may have taken minutes to watch. So separate videos of all kriyas are given. Then written in instructions in English and Hindi. Hindi or English mein dono aapko instructions milti hain, jinko aap download kar sakte hain,
उनको प्रिंट आउट लेकर डेली प्रैक्टिस के लिए उनको यूज कर सकते हैं. द प्राइवेट व्हाट्सएप ग्रुप टू आस्क डाउट्स एंड क्वेश्चंस 6 days अ वीक. ये बहुत इंपॉर्टेंट है. जैसा कि मैंने बताया, वीक में 2 बार आप लाइव रहेंगे, बाकी जो 5 दिन है, द रिमेनिंग 5 days व्हेन यू आर प्रैक्टिसिंग ऑन योर ओन. सो एंड इफ एनी डाउट इज देयर ड्यूरिंग दैट टाइम, ड्यूरिंग दोज टाइम व्हेन यू आर प्रैक्टिसिंग ऑन योर ओन, यू टू आस्क इन दिस व्हाट्सएप ग्रुप. नेहा, कैन यू म्यूट एवरीवन एक्सेप्ट मी, कुछ डिस्टर्बेंस हो रहा. Okay, so you have to ask doubts in the WhatsApp group. So our mentors are there in this group. So they'll be answering, they'll be guiding you step by step. Then individual participant progress tracking. We track everyone's progress so that if somebody is not having proper progress, we can find out the reason why it's happening. Then therapy customization for each participant in the 10th week. Now, if you remember, the first point I talked about the Pran Shakti diagnosis. This will be used in the 10th week. Now, a question arises, एक सवाल उठता है कि why 10th week? अगर पहले हफ्ते में diagnosis हुआ है तो उसका use 10th week में क्यों है? There's a reason behind it. The body is first prepared to receive this customized practices. Now, what happens in these 9 weeks, which is common for all participants? Firstly, there are a lot of things that are done, but primarily there are 3 things. First, the vata, pitta and kapha of the body is balanced. Secondly, there are 3 basic alignments, structural alignments of the body, like Swamiji told in the video also. The inner thighs, navel and the chest, that is done during these 9 weeks. And thirdly, you are taught controlled exhalation. Aapko controlled exhalation sikhaya jata hai because ये थेरेपी जो बेस्ड है वो कंट्रोल्ड एक्सहेलेशन के ऊपर है. दिस थेरेपी इज बेस्ड ऑन, द कुंभक थेरेपी इज बेस्ड ऑन कंट्रोल्ड एक्सहेलेशन. सो यू आर टॉट कंट्रोल्ड एक्सहेलेशन. सो ड्यूरिंग दीज 9 वीक्स दीज 3 main things हैपन एंड नाउ द बॉडी इज एबल टू रिसीव द कस्टमाइज्ड प्रैक्टिसेस, द कस्टमाइज्ड थेरेपी. योर थेरेपी विल बी फाइन ट्यून्ड इन द 10th वीक बिकॉज नाउ द बॉडी इज रेडी टू रिसीव दीज कस्टमाइज्ड practices or customized kriyas. So that's the reason your diagnosis is used to customize in the 10th week, not in the first week, right? Then extended support for 30 days after the program is over. After the 10 weeks are over, you still get 30 days. You know, you can ask doubts, clear all your doubts and questions, whatever is not clear to you. Why this is given? Many a times, some of the participants, they miss a few classes, maybe due to some health issues or some function, or maybe they're traveling or something. So that's why 30 days are given. So you need not worry if you miss any classes. The recordings will already be there, which I talked about just now. And then you still get 30 days after the 10 weeks. Program fee. Which a lot of participants must be waiting for. सबसे important part होता है ये webinar का, and सबसे interesting भी होता है because काफी लोग इसके लिए wait कर रहे होते हैं. It's 14,500, but like I promised you in the beginning that there's a special pricing for the attendance, people who are attending the live webinar here. And what is that? Just 6,500 for the complete 10 points I talked about. Therapy customization, 18 classes, 1 extra class for customized practices, 6 days daily support through the WhatsApp group, the course access, everything all included. This has been made so affordable that most of the people will be able to take advantage of this unique, amazing therapy. How to enroll? You pay the program fee. Then step two is to post the payment receipt in the WhatsApp that you are a part of. And after that, you fill the participant onboarding form that Neha Martin will be sending you on your personal chat. Step four is to join the class WhatsApp group where you'll get daily support and you'll be able to ask all your doubts and questions, which I just talked about a short while ago. And then step five is to start attending classes to learn Ashtanga Chakitsa, a simple 5-step process. Payment methods we'll share in the WhatsApp group as well as in chat here also.
And I'd just like to stop here to talk about the super team, which will be at your service. So we don't call ourselves a super team. Our participants call us because the kind of support they get and the kind of hand-holding that is done for all the participants. We have Rashna Shiral Bothra. She is the program director and she is the webinar host also of this webinar. Shalini Bhagwat, she is the class manager in charge of all the batch timings, batch shifting if there's any need. And then we have Ashwini Kumar, he's the IT manager. And then mentors, we have a lot of mentors like Ranjana, R.D. Gupta ji, Soni, Aruna, Nina, Suruchi, Meera, Sushma, Rastogi. Why do we have so many mentors? Because we know this is an online program, so we need more people to take care, to observe you on the camera. When the class is going on, especially the practice classes, you'll be observed, so you have to keep your cameras on. So we have enough mentors to take care of that. And then we have Neha Upadhyay. She's the enrollment in charge. She'll be the person who you'll be talking to the most before you start your classes for enrollment, for payment details and everything. Anil Chauhan, that's me. I'll be answering many of your questions in the WhatsApp group because now just shortly after this, Swamiji will be live to answer all your questions. But due to shortage of time, he may not be able to take up all the questions. So please do not worry if your question is not answered here, not taken up here. Please write in the WhatsApp group, which you are a part of, and we'll answer all the questions there. And if your question is not taken, and since a lot of people ask a lot of questions in the WhatsApp group and in the chat here, if your question is not taken, please don't be angry. Please don't leave the group because we've seen that some people said, my question was not taken. They just leave the group. Don't leave the group because otherwise you'll be missing, such a beautiful therapy that can solve a lot of your problems for long term and maybe permanently also in some cases. So please be patient. We'll answer all the questions. If we don't answer in once, please ask again. Just copy and paste. Simple. Then we have Himanshu Reddy. He's the technical person who uploads all the videos, recordings to your course dashboard. He uploads all the written instructions and he'll help you out with anything technical. For example, if your video is not playing, if you are not able to see the written instructions, if your app is not working, if you're not able to log in, so he'll be the person who'll be helping you out. Then Anita ji is the personal support in charge. She calls each and every participant separately also. Every day she calls about 20 to 30 people and to ask how the course is going on, if any problem is there or not, if you are able to understand everything properly. So she takes care of that. So that's why it's a super team because we've taken care of almost everything that can possibly go wrong during an online program. So that's why we have a proper team here. So just be assured that you'll be able to learn each and everything and very clearly also. And with this, I come to the end of my presentation. And we'll just see if Swamiji has joined. Swamiji, I'm putting you on spotlight. Namaskar, Swamiji. Thank you so much, Anilji, for sharing the program details. Namaste, Swamiji. We'll be taking up the questions hereafter. Just one moment. Visalakhi ma'am says, Pran Shakti diagnosis. How can it be done online? How can it be done online? Okay. You know, at present you have an idea about diagnosis means something should be taken out from the body or scanned inside the body. You have this idea of diagnosis. But do you know you diagnose every moment the moment when you are talking to somebody else? Bhai, uska mood kaisa hai? हाँ अभी ठीक है बोलना कि नहीं बोलना है ना तो आप भी डायग्नोसिस कर रहे हैं यू आर जजिंग पीपल येस और नो यू आर डूइंग डायग्नोसिस है ना सो
एक चीज आपको बताऊं, बड़ी मजेदार चीज. सो व्हेन यू पुल आउट सम शुगर लेवल, है ना, ब्लड निकाल के शुगर लेवल बताते हैं. फॉर द सेम शुगर लेवल वन पर्सन हैज मोर प्रॉब्लम, द अदर पर्सन डजंट हैव एनी प्रॉब्लम. डू यू नो दिस, दिस हैपेंस. एक ही चीज के लिए किसी को बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं है और किसी को बहुत ज्यादा प्रॉब्लम. एंड ओवर एंड अबव ऐसी बहुत सारी चीजें विच कैन नॉट बी डायग्नोज विद द करेंट काइंड ऑफ डायग्नोसिस. हाउ मच वी कैन नो अबाउट द बॉडी बाय द करेंट डायग्नोस्टिक सिस्टम? नॉट इवन 1%. नॉट इवन 1%. तो कैसे डायग्नोसिस कर सकते हैं और कैसे? द मोमेंट यू लुक एट अ पर्सन, किसी चीज को, किसी इंसान को देखते हैं, आपको पता चलता है ना कि ये इंसान थोड़ा टफ है, ये इंसान थोड़ा ढीठ है, दिस इज वेरी वेरी फ्रेजाइल. आप अपने बच्चों के बारे में जानते हैं कि नहीं? ये बहुत सेंसिटिव है, है ना, जानते हैं ना, ये तो कुछ भी झेल लेगा. या मेरी बेटी बहुत सेंसिटिव है किसी चीज को, उसको क्या बोलना है क्या नहीं बोलना आप भी जानते हो. सो एवरी बॉडी इज डिफरेंट एंड वी हैव मेनी मेनी थिंग्स विच कैनॉट बी डायग्नोज इन द करेंट डायग्नोस्टिक सिस्टम. हाँ, मैं आपको ऐसे कितने ही एग्जाम्पल दे सकता हूं. देर आर पीपल हु हैव वेरी हाई शुगर लेवल, नो प्रॉब्लम एट ऑल, एंड दे आर गेटिंग क्योर्ड ऑफ देयर ग्लूकोमा, न्यूरोपैथी. ऐसा कैसे हो सकता है? यस, ये हो सकता है. अगर आपका बॉडी ज्यादा टॉलरेट कर सकता है तो वही चीज आपको ज्यादा प्रॉब्लम नहीं करेगी. तो टॉलरेंस का टेस्ट होता है क्या कुछ? नहीं, टॉलरेंस का टेस्ट तो कोई होता ही नहीं है. तो अगर आप केवल शुगर लेवल को टेस्ट कर रहे हो मगर टॉलरेंस, झेलने की क्षमता नहीं टेस्ट कर रहे, तो कभी आप गलत भी अटैक कर दोगे ना बंदे को कि इसको डायबिटीज है, जबकि उसको कोई सिम्टम नहीं है. केवल आपने शुगर लेवल टेस्ट करके टैग कर दिया, जबकि वो शुगर लेवल उसके लिए प्रॉब्लम नहीं कर रहे. तो क्या उसका शुगर लेवल कम करना अच्छा होगा बुरा होगा? एक्चुअली बुरा होगा. दैट इज व्हाई यू सी व्हेन यू स्टार्ट डूइंग दैट, शुगर लेवल कम कर रहे हैं या थायरोक्सिन के लेवल्स आप बढ़ा रहे हो या ब्लड प्रेशर कम कर रहे हो या इस तरीके का कोई ना कोई चीज शरीर में कोई डाल रहे हो, तो क्या है, बीमारी खत्म हो गई क्या किसी की? एक बता दीजिए कोई डायबिटीज का इंसान ठीक हो गया, अस्थमा का ठीक हो गया, ब्लड प्रेशर का ठीक हो गया, ऑटो इम्यून डिसऑर्डर का ठीक हो गया, थायराइड का ठीक हो गया. एक एक बता, एक एग्जांपल बताओ दवाई लेके ठीक हो गया. कुछ तो मिस कर रहे ना. देन द सेकेंड फैक्टर, यू नो योर बॉडी रिस्पॉन्ड टू इमोशंस अ लॉट. है ना, इमोशन के साथ में आपका बॉडी रिस्पॉन्ड करता है ना. कोई घटना ऐसी घट गई जिसको आप झेल नहीं पाते हैं, तो पूरा बॉडी क्रैश हो जाता है. जिस दिन आप परेशान हो जाते हैं भूख नहीं लगती ना, इमोशनली डाउन होते हैं उस दिन भूख भी नहीं लगती आपको. इमोशन का टेस्ट कहां होता है मुझे बताइए, कौन सा टेस्ट होता? कोई भी टेस्ट नहीं होता. मगर उसका नुकसान आपको मालूम है क्या है? माइंड घूमता रहता है, परेशान होता रहता है, उसका कोई टेस्ट है क्या? मेंटल एबिलिटी या मानसिक स्थिति का टेस्ट है क्या कोई? कोई भी टेस्ट नहीं है. तो ऐसे मैं हजार चीज बता सकता हूं जिसका कोई भी टेस्ट नहीं. आपको भूख कितनी अच्छी लगती है नहीं लगती, किसका कोई टेस्ट है क्या? आपको भोजन खाने में मजा आता नहीं मजा आता, इसका कोई टेस्ट है क्या? आपको काम करने की जो इच्छा है कितनी इच्छा है, क्या काम करने की इच्छा है, इसका कोई टेस्ट है क्या? अगर आप देखेंगे तो टेस्ट कितनी चीजों का है? अगर 100 चीजें चाहिए तो उसमें एक ही चीज का टेस्ट है, 1%. नॉट अ वेरी रिलायबल थिंग एंड वी आर नॉट गेटिंग रिजल्ट. ये टेस्ट रिलायबल भी नहीं है, हमको रिजल्ट भी नहीं मिल रहा. ऑस्टियोपोरोसिस ठीक हो गया कोई कैल्शियम खाने से? बताओ, ऑस्टियोआर्थराइटिस ठीक होगी किसी की? बता दीजिए. ऑटो इम्यून डिसऑर्डर ठीक हो गया किसी का? अब बता दीजिए. नाम तो आपने बहुत सारे सुने होंगे, ग्रीक और रोमन शब्द नाम रख दिया, मगर ठीक होता है क्या? तो ये आपको समझना पड़ेगा कि डायग्नोसिस बहुत हमें अभी लेके आना है. रिसर्च बहुत कम हुआ है डायग्नोसिस में, थोड़ा बहुत ही डायग्नोसिस कर रहे हैं, वो भी इस तरीके से जिससे सॉल्यूशन नहीं मिल रहा हमको. आपको बता देंगे कि आपकी नसें काम रीजनरेट हो रही हैं, मगर रीजनरेट कर पाएंगे क्या?
कोई नहीं कर पाएगा तो डायग्नोसिस करके भी फायदा क्या, ये बताइए, जो ठीक ही नहीं कर सकते। अब आते हैं बात कि क्या हम आपको करने के लिए बोलते हैं जिससे डायग्नोसिस करते हैं, है ना। ऐसे बहुत सारी चीजें हैं जिसका हम डायग्नोसिस लेके आ रहे हैं, उस पर रिसर्च चल रहा है, हम क्वांटिफाई भी करेंगे इन सबको। अभी हम क्या कहते हैं, सपोज कीजिए एक एग्जांपल दे रहा हूं और आपकी प्रॉब्लम से मैं कोरिलेट करूंगा, ठीक है ना, आपकी प्रॉब्लम से बताऊंगा कि ये कैसे ठीक। आपका न्यूरोमस्कुलोस्केलेटल प्रॉब्लम जो है, आर्थराइटिस है ना, ड्रॉप फुट या फिर नसों के साथ में जो भी इश्यू है, मायस्थीनिया ग्रेविस, लॉक जॉ, फ्रोजन शोल्डर, ऐसे नाम सुना है आपने, और ऑटोइम्यून डिसऑर्डर, रिमेटाइड कहते हैं इसको, या मसल के साथ में कोई इशू है, तो ये जितनी भी इश्यूज हैं कि कहां से आ रही हैं, मेटाबॉलिज्म से आ रहा है, यानी कि आपके शरीर में कोई चीज आपके टिश्यूज में कैसे कन्वर्ट। अब घुटने खराब हो गए जी, घिस गए जी, क्या दोबारा नहीं बनते थे, आज ही घिस रहे हैं। याद कीजिए आपके दादा परदादा जो थे उनके भी तो घिस्से होंगे, मगर वो बुढ़ापे में भी काम कर पाते थे, और यहां तो यंग एज में काम नहीं कर पा रहे, और वैसा तो काम आप भूल के भी नहीं कर पाएंगे। याद कीजिए दादा दादी नाना नानी कितना काम कर सकते थे, वो आप कितना काम कर सकते हैं, यानी आपके शरीर की हालत जो है, स्ट्रेंथ फैक्टर्स उनसे बहुत कम हो गया। ये तो बात आप ऑब्जर्वेशन ऑब्जर्व करके ही समझ सकते। तो एक चीज मैं बता रहा हूं, ऐसे बहुत सारी बातें हम डिस्कस कर सकते हैं जिसमें कि क्यों हुआ, क्या क्या कम हो गया, क्यों हुआ, और उसको कैसे ठीक किया जा सकता है। मैं केवल एक चीज को उठा के बोल रहा हूं जिससे मैक्सिमम प्रॉब्लम को सॉल्व किया जा सकता है, ठीक है, और वो आपकी समझ में भी आएगा। मेटाबॉलिज्म को उठाते हैं, आजकल आपने देखा कितनी बीमारियां बढ़ रही हैं, थायराइड बढ़ रहा है, कम हो रहा है, बढ़ रहा है ना, कम हो रहा है क्या, आपकी दादी नानी को तो था ही नहीं, 25 साल में थायराइड हर एक को होने लग गया। डायबिटीज बहुत बढ़ रहा है, ऑटोइम्यून डिसऑर्डर बहुत बढ़ रहा है, ब्लड प्रेशर, हार्ट डिजीज नंबर वन कॉज ऑफ डेथ बन गया। ये सभी के सभी मेटाबॉलिक डिसऑर्डर है, ऐसा आप एक कैटेगराइज अपने दिमाग में मान के चले। अलग अलग बीमारी को बात करेंगे ना तो आपको नहीं समझ में आएगा, ठीक है। तो ये सब किस वजह से होते हैं, आपके शरीर में मेटाबॉलिज्म खराब होने की वजह से। ये मेटाबॉलिज्म क्या, ये तो अंग्रेजी वर्ड है कोई, है ना। मेटाबॉलिज्म होता क्या, आपको आसानी से समझने के लिए, आप जो कुछ भी खाते हैं वो आपका शरीर बन जाता है ना, वो ठीक से बन पा रहा है कि नहीं बन, इतना समझिए आसानी के लिए। जो आप खा रहे हैं वो आपके टिश्यूज बनने चाहिए, वो बन पा रहे हैं कि नहीं बन पा रहे। अगर नहीं बन पा रहे ठीक तो हम कहेंगे मेटाबॉलिज्म कमजोर है, अगर ठीक से बन पा रहा है तो हम कहेंगे मेटाबॉलिज्म अच्छा है। तो सारी मनुष्य प्रजाति का ही मेटाबॉलिज्म वीक होना शुरू हो गया। इसके बहुत सारे कारण हैं, मगर वीक हो रहा है ये हम देख पा रहे हैं कि ये बीमारियां बढ़ रही। अब इसको स्ट्रॉन्ग करने के लिए, इसको ठीक करने के लिए कोई दवाई बन सकती है क्या? अगर दवाई बनी होती तो ये सारी बीमारियां ठीक हो रही होती ना, तो कोई भी तो ठीक नहीं हो रहा, कोई भी तो ठीक नहीं हो रहा, यानी कि दवाई से आप मेटाबॉलिज्म ठीक नहीं कर सकते। थोड़ा नंबर का हेर फेर कर सकते, थोड़ा शुगर लेवल कम कर सकते, ठीक है, थोड़ा ब्लड प्रेशर आपको कम दिखाई दे सकता है, थोड़ा थायरॉक्सिन खा के दिखा सकते हो कि भाई थायरॉक्सिन आ गया मेरे शरीर, मगर आपका मेटाबॉलिज्म तो ठीक नहीं हुआ क्योंकि बीमारी गई नहीं, ठीक है ना। इतनी बात समझ में आ रही है ना सबको? तो इसका मतलब है मेटाबॉलिज्म आप दवाई से नहीं ठीक कर सकते, सीधी सी बात। दूसरी चीज, अच्छा भोजन करके क्या आपका मेटाबॉलिज्म ठीक हो जाएगा? सपोर्ट मिलता है, ठीक नहीं होगा। हाँ, सपोर्ट मिलता है, ठीक नहीं होगा, क्योंकि मेटाबॉलिज्म आपके शरीर की एक शक्ति है, स्ट्रेंथ है। ध्यान से सुनिए जो मैं बता रहा हूं, आप लोग समझ सकते हैं, ऐसा नहीं कि आप नहीं समझ सकते, आप बहुत आसानी, आप लोग बहुत बुद्धिमान है, आप लोग भारतीय हैं, बुद्धिमान है, ठीक है ना, तो समझ सकते हैं। मेटाबॉलिज्म आपके शरीर की एक शक्ति है। तो क्या हम देखें कि आपके शरीर में आप कैसे किसी भी शक्ति को बढ़ाते हैं, क्या इसको देखें तभी हम मेटाबॉलिज्म को बढ़ा पाएंगे? हाँ ठीक है, इतना तो समझ में आ रहा है, मेटाबॉलिज्म को बढ़ाना ही हमारा सॉल्यूशन है, उसी से हमारा इलाज होगा, वो हमारे शरीर की एक शक्ति। तो क्या देखें हमारा शरीर अपनी शक्ति को बढ़ाता कैसे, क्या टेस्ट करें? आपको कुछ एक्सपेरिमेंट वेबिनार में करके बताया,
कि जब आप अलग से भी कर सकते हैं, कि आप 10 किलो अगर उठा सकते हैं कोई वजन, आप 15 किलो कैसे उठाते हैं? इतना ज्यादा बढ़ाना पड़ेगा ना आपको, उठाने के में ज्यादा शक्ति बढ़ानी पड़ेगी तभी 15 किलो उठाएंगे ना। उसमें करना क्या पड़ता है? 10 किलो उठाने में भी आपको सांस रोकना पड़ता है, तब वो स्ट्रेंथ क्रिएट करके उठाते हैं। 15 किलो में ज्यादा रोकना पड़ता है, हाँ या ना? ट्राई करके देखो, है ना? ऐसे उंगलियों को फंसा के देखो जरा, अगर हम खींचें, ये ज्यादा खींचना पड़े तो क्या करना पड़ता है? अंदर सांस रोकनी पड़ती, ज्यादा खींचे सांस रोकना पड़ता, ज्यादा धक्का दे, ज्यादा धक्का देना चाहे सांस रोकना पड़ता। उछलेंगे सांस रोकना पड़ेगा, अगर गिरेंगे ऊपर से सांस रुक जाएगी, चेयर से भी उठते हैं तो सांस रोकते हैं ना, सांस रोक लिया जरा सा। तो आपका शरीर शक्ति कैसे क्रिएट करता? सांस रोक के करता। वॉकिंग, जॉगिंग, योगा, जुम्बा, एरोबिक्स, क्लाइंबिंग स्टेयर केसेस, डूइंग हाउसहोल्ड वर्क, घर में कामकाज करना, डांस करना, नृत्य करना, शरीर को किसी भी तरीके से आप हिलाते हैं अलग अलग अनुपात में, सांस रोक के ही कर पाते हैं। तो अगर आपका शरीर ठीक से एक्शन नहीं कर पा रहा, काम नहीं कर पा रहा, तो क्या क्षमता कमजोर होगी आपकी? सांस रोकने की क्षमता कमजोर होगी, सांस रोकने की क्षमता कमजोर हो गई। तो अगर आपको मेटाबॉलिज्म बढ़ाना है तो क्या करना पड़ेगा? और वीक क्या है? सांस रोकने की क्षमता वीक है, उसको बढ़ाना पड़ेगा, सीधी सी बात। ये तो आप नहीं कर रहे कहीं पर भी, आप दवाई खा के नंबर को थोड़ा मैनिपुलेट करने की कोशिश कर, मगर अपने बॉडी की जो मूलभूत शक्ति है उसको तो नहीं बढ़ा रहे, तो इलाज तो कर ही नहीं रहे अपना। कहने का मतलब, आपको जितनी भी प्रॉब्लम है उसका इलाज क्या है? एक एग्जांपल लेके बताया कि मेटाबॉलिज्म ठीक कर लीजिए, इलाज हो जाएगा। आपके घुटने में रीजनरेशन होगा, आपकी नसों का रीजनरेशन, क्या न्यूरो रीजनरेशन होता? 100% होता। पहले तो ये एलोपैथी मानती नहीं थी इस बात को, आजकल कहती है न्यूरोप्लास्टिसिटी, नाम दे दिया एक और अलग, कहते हैं हाँ जी हो जाता। पहले तो नहीं मानते थे, पहले तो कहते थे जेनेटिक्स ठीक नहीं होता, जीन्स ठीक नहीं होता। अब कहते हैं हाँ जी ठीक हो जाता, 99% ठीक हो जाता, मगर उनको ये नहीं मालूम कैसे होता है। मैं आपको बता रहा हूं, एपिजेनेटिक ट्रिगर आपके शरीर का, जेनेटिक्स ठीक करने का भी आयाम जो है कुंभक है, आपके कर्म का आयाम भी कुंभक है, कुंभक से ही कर्म होता। तो आपकी शक्तियां जो है ना, जो भी शक्ति है शरीर में, उसका मूलभूत फंक्शनल तरीका क्या है? सांसों को लेके सिर्फ बताया मैंने कि कुंभक है। तो अगर आप बाकी, सपोज कीजिए घुटने का ऑपरेशन करवा देते हैं, चलने की शक्ति तो नहीं बढ़ जाएगी ना ऑपरेशन करके, आपने एक चीज ही चेंज। और ये एग्जांपल सभी आप उन सबसे पूछ लीजिए जिनके घुटने खराब हैं और उन्होंने घुटने रिप्लेस करवा लिए। अटल बिहारी वाजपेयी सबसे बड़े एग्जांपल है, पहले चल भी पाते थे, घुटने रिप्लेस कराए तो कुर्सी पे आ गए। क्योंकि आप घुटना तो रिप्लेस करा सकते हैं ये, लेकिन वो शक्ति जिससे आप चलते हैं वो तो नहीं बढ़ाया आपने, बल्कि घुटना रिप्लेस करके कोई नई चीज आ गई, शरीर तो उसको एक्सेप्ट ही नहीं करता ठीक से। और वो शक्ति क्या है? वो कुंभक शक्ति। तो आप कोई भी इलाज कराएं, वो मैनेजमेंट ही है। इलाज तो तब होगा जब आपके शरीर की मूलभूत शक्ति बढ़ेगी। अब मेटाबॉलिज्म बढ़ेगा तो रीजनरेशन भी होगा। तो क्या ये चीजें ठीक हो जाती हैं? हाँ जी ठीक होती है, हमारे पास में लोग हैं ना, ड्रॉप फुट ठीक हो गया, माइस्थीनिया ग्रेविस ठीक हो गया, फ्रोजन शोल्डर ठीक हो गया, स्लिप डिस्क ठीक हो गया, ऐसे ऐसे नाम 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 आपने सुने होंगे, कोई पप्पू चप्पू टप्पू करके कुछ और नाम रख दो, इनका क्या फर्क पड़ता है? इंपॉर्टेंट चीज क्या है? तो ठीक करना है ना। या नाम सुना के किसी को अपने आपको इंटेलिजेंट दिखाना है, इलाज करना है ना। इलाज तो एक ही तरीके से होगा, इलाज तो एक ही तरीके से होगा, जब आपके शरीर की वो शक्ति, चाहे वो मेटाबॉलिज्म की शक्ति हो, चाहे वो मूवमेंट ने शरीर को इस्तेमाल करने की शक्ति हो। आपके शरीर में 6 मूलभूत शक्तियां होती है अगर कैटेगराइज करें तो, जिसको हम अलग अलग नाम से जानते हैं, मगर आपकी ट्रेनिंग नहीं है इसके अंदर, मैं फिर भी बताता हूं। देह बल, दोष बल, धातु बल,
अग्नि बल, मनोबल, ओजस बल, छह शक्तियां बताई। ये छह स्टेप ऑफ मेटाबॉलिज्म है आपके शरीर के अंदर और इससे सात अलग अलग तरीके के टिश्यू बनते हैं, रस, रक्त, मांस, मेद, अस्थि, मज्जा, शुक्र। तो मेटाबॉलिज्म ठीक करेंगे तो रीजेनरेशन होगा आपके बॉडी में, जो आप घिस गए हैं वो दोबारा रीजेनरेट हो पाएंगे। क्या वो 100% हो जाएंगे? नहीं, एज के हिसाब से वो जरूर उसमें थोड़ा कमी थोड़ा ज्यादा ऐसा रहता है, यंग में ज्यादा होगा, थोड़ा एज में थोड़ा कम होगा, मगर आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आए तो क्या परेशान है, आपकी प्रॉब्लम ठीक होनी चाहिए ना। ऐसा तो नहीं है 80 साल की उम्र में आप 16 के बनने चाहते हैं, तब तो फिर गलत दिमाग ही गलत है। 80 साल की उम्र में आप किसी पे डिपेंडेंट नहीं होने चाहिए, कोई बीमारी नहीं होनी चाहिए आपके अंदर, आपकी लाइफ और सुंदर हो जानी चाहिए, ऐसा होना चाहिए ना। ऐसा तभी होगा जब ये मेटाबॉलिक प्रोसेस जो आपका शरीर में वीक हो गया है, जो आपकी कार्य करने की क्षमता, ये छह बल कमजोर हो गए हैं, ये ठीक होंगे तभी हो पाएगा। इसके अलावा कोई चारा नहीं है। मैं आपको बताऊं कि आपको अगर किसी को डायबिटीज है तो उनका न्यूरोमस्कुलोस्केलेटल प्रॉब्लम ठीक हो जाएगा? नहीं होगा ठीक। डायबिटीज ठीक करनी पड़ेगी, मेटाबॉलिज्म ठीक करना पड़ेगा। तो कुंभक करेंगे, डायबिटीज भी ठीक होगी, न्यूरोमस्कुलोस्केलेटल प्रॉब्लम भी ठीक होगी, आपकी लाइफ बहुत सुंदर होगी। तो ये जरूर करना चाहिए, बाकी आप जो मर्जी करो। नेक्स्ट क्वेश्चन। अमृता मैम आस्क, इज क्योर बाय कुंभक परमानेंट? व्हाट परसेंटेज ऑफ पीपल गेट क्योर्ड फ्रॉम द टोटल पीपल हु हैव अटेंडेड द कोर्सेस टिल डेट? देखिए, एक चीज मैं आपको बताता हूं कि इज क्योर परमानेंट। सो व्हेन यू से दिस यू आल्सो हैव टू कंसीडर। देखो मैं आपको पूरा बता रहा हूं, व्हेन यू से दिस यू आर योर माइंड इज ट्रेंड इनटू समथिंग। आपका माइंड जो ट्रेंड है एक चीज में ना, पहले उसको वहां से निकालना पड़ेगा, तभी आपको सच्चाई दिखाई देगी। अभी आपको ना कुछ भी दिख रहा है, आपको लग रहा है। देखो एलोपैथी में किसी को भी क्योर नहीं करते, फिर भी आप वहीं जाते हैं, तो ये तो थोड़ा सा ना, और वो कहते हैं कि ये ठीक नहीं होगा, फिर भी आप वहीं जाते हैं, तो ये ना थोड़ा माइंड को अलग ट्रेनिंग मिल गई है। तो मैं आपको थोड़ा कोशिश कर रहा हूं कि आप माइंड को थोड़ा खोल सके अच्छे से। क्या लाइफ परमानेंट है? आप तो स्वस्थ थे ना जवानी में, आपने कैसे खराब कर दिया? ये सब चीजें सोचनी पड़ेंगी। नहीं, उम्र के साथ में कैपेसिटी कम होती है क्या? लेकिन एक चीज मैं आपको बताता हूं, प्रूफ दे रहा हूं मैं, प्रूफ। लाखों सालों से ह्यूमन बॉडी को कोई ऐसे डिजीज नहीं होता था। ये प्रूफ अगर आपको नहीं मालूम तो ढूंढ लीजिए, ये प्रूफ हर जगह है। एक एक्सपेरिमेंट तो मैं, रिसर्च तो मैं और बता देता हूं आपको, आप ट्राई कीजिए इसको। कनाडा में जो एबोरिजिनल थे कनाडा के, देखिए ये पाश्चात्य लोगों ने दूसरी जगह जाके खूब तबाही मचाई है, उनको लूटा, उनको हटा दिया, अमेरिका में गए, अमेरिकन को मार मूर दिया, खत्म कर दिया, और खुद वो उनकी जमीन हड़प ली। तो ऐसा ही काम कनाडा में भी किया इन्होंने, मगर कनाडा में कुछ कम्युनिटी बाकी थी जिसको वो कन्वर्ट करना चाहते थे। एबोरिजिनल्स कहते हैं जंगल में रहने वाले, जिसे हम आदिवासी कहेंगे। तो ये इनू कम्युनिटी कहलाई जाती है, इनू, INNU, इनू कम्युनिटी कहलाई जाती है। तो इनके ऊपर एक एक्सपेरिमेंट हुआ और वो उन्होंने कहा कि जैसे जैसे उनको सिविलाइज करने लग गए ये लोग, उनमें कभी भी कोई बीमारी नहीं होती थी, उसके बाद उनको पैसा देने लग गए, नौकरी देने लग गए, शराब और एडिक्ट भी किया उनको, अपने तरीके से खाने और पहनने के लिए मजबूर किया। तो 75 साल के अंदर अंदर वो इनू कम्युनिटी जो बिल्कुल हेल्दी होती थी, उसको सारी बीमारियां आ गई। ये डॉक्यूमेंटेड रिसर्च, अब करके देखिए, एक्चुअली में बहुत रिसर्च है। तो आपको क्या देखने को मिलेगा, प्रूफ क्या है? प्रूफ ये है कि लाखों सालों से ह्यूमन बॉडी में ये जो डायबिटीज, ब्लड प्रेशर, हार्ट डिजीज, ऑटो इम्यून डिसऑर्डर, थायराइड, ये सब नहीं होता था। तो इसका मतलब क्या है? एक प्रूफ तो हम कह सकते हैं कि हमारा शरीर हेल्थ के लिए डिजाइन हुआ, ये तो पक्की बात है। हमारा शरीर हेल्दी रहने के लिए डिजाइन हुआ है अपनी पूरी उम्र तक, ये पक्की बात है। आप 80 साल, 90 साल, हम जितना भी जिए,
उतना समय हम बहुत हेल्दी रह के जी सकते हैं किसी पे बिना डिपेंडेंट हुए। ये प्रूफ है कि हाउ इज द डिजाइन ऑफ ह्यूमन बॉडी, या फिर एनीबॉडीज बॉडी, एनिमल का भी बॉडी ऐसे ही डिजाइन होता है। नाउ बीमारी हम क्रिएट करते हैं, बीमारी शरीर क्रिएट नहीं करता। तो पहली बात, अगर शरीर की वापस शक्तियों को स्थापित करेंगे तो ये बीमारी से निकल जाएगा, ये तो 100% है। कितना निकलेगा ये इस पर भी डिपेंड करता है कि आपने सर्कमस्टांस को कितना बदल दिया। जैसे एनवायरनमेंट, क्या वापस आप ठीक कर सकते हैं? क्या अपना फूड ठीक कर सकते हैं? क्योंकि वो हाइब्रिड, जेनेटिकली मॉडिफाइड, प्रोसेस और पता नहीं क्या क्या, आप कितना भी चाहें ऑर्गेनिक ऑर्गेनिक बोलने की कोशिश करें मगर 100-150-200 साल लग जाएगा। एनवायरनमेंट को ठीक करेंगे 200-300 साल लग जाएगा। दवाइयां खाना आप रोक नहीं सकते, आपको जबरदस्ती, एक बच्चा जब 2 किलो का पैदा होता है उसके शरीर में दवाइयां ठूसी जाती हैं इम्यूनाइजेशन के नाम पे, 24-25 इम्यूनाइजेशन करवाया, टीके लगवाए जाते हैं ना, सब केमिकल मीडियम में होते हैं। तो आपका शरीर दो तरीके से रिएक्ट करता है ना, या तो फूड के लिए रिएक्ट करेगा या तो अनवांटेड चीज, खतरे के लिए रिएक्ट करेगा। फूड के लिए रिएक्ट करेगा उसे मेटाबॉलिक रिस्पॉन्स कहते हैं, खतरे के लिए रिएक्ट करेगा उसे इम्यूनिटी रिस्पॉन्स कहते हैं। ये दोनों अगर आप दवाई डालेंगे तो बिगड़ जाएगा। तो ये आपने बिगाड़ दिया, क्या ये पूरी तरीके से स्थापित हो जाएगा? इतना तो हो जाएगा कि आपको प्रॉब्लम नहीं हो, क्योंकि हमने जो बदलाव कर दिया वातावरण में, अपने भोजन में, अपने लाइफस्टाइल में, उसको पूरे तरीके से तो हम ठीक नहीं कर पाए। तो इसीलिए रिकवरी कितनी होगी? रिकवरी तो पूरी हो सकती है, 100% रिकवरी, और वो आपकी लाइफ टाइम तक चल सकती है। मगर प्रॉब्लम इसमें क्या क्या है कि हमने ऐसा इकोसिस्टम ही नहीं रखा कि हम लाइफ टाइम तक हेल्दी रह सके। तो हमेशा हमारा बॉडी रिस्क में है। दर्द की दवाई आपके घर में ठूस के भरा होगा ना, प्रोस्टाग्लैंडिन इनहिबिटर कहते हैं उसको। आपके शरीर में कोई चीज ग्रोथ होती है ना, प्रोस्टाग्लैंडिन उसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है, उसको ही आप बिगाड़ रहे, फिर कह रहे नहीं जी ग्रोथ नहीं हो रही जी, घिस गया हमारा, तो ये तो डीजेनरेशन हो गया। तो आपने बचपन से दर्द की दवाई खाई, उसका एक रिजल्ट आप देख रहे। क्या वो दर्द की दवाई इमीडिएटली छोड़ पाएंगे अगले 1 साल 2 साल 3 साल के अंदर? हाँ, मैं ये कहता हूं कुछ समय के बाद में छूट जाएगा, मगर कितना डिपेंड करता है इंडिविजुअल टू इंडिविजुअल। कितना आप रेगुलर हैं डिपेंड करता है इंडिविजुअल टू इंडिविजुअल। लेकिन एक चीज जो हमने देखा है कि पीपल हु प्रैक्टिस, जो प्रैक्टिस अपने साथ में कमिटेड है और प्रैक्टिस करते हैं, एक भी ऐसा नहीं है जिसको रिजल्ट नहीं मिलेगा। आउट ऑफ टोटल अगर हम देखते हैं ना, उसमें हम ये मानते हैं कि ऑलमोस्ट 15-20% ऐसे लोग हैं जो ड्रॉप कर जाते हैं, मतलब जो प्रैक्टिस करते नहीं। तो हमारे डेटा जो हमने, हमारा रिसर्च है, वो कहता है कि 84-85% लोग हमको रिपोर्ट करते हैं हमको फायदा हुआ। अब जो प्रैक्टिस नहीं करेंगे तो उनके बारे में तो हम नहीं बोल सकते, ठीक है ना। अगर आप कोई काम कर ही नहीं रहे और उससे फायदा एक्सपेक्ट कर रहे हैं तो ये तो नहीं हो पाएगा। तो क्या ये नंबर एनफ है? आपकी दवाइयां जो काम करती है आपके शरीर पे, कोई भी दवाई जो है 100% काम नहीं करती। ज्यादातर दवाई 50-60%, कई तो 30% तक भी काम करती है, मगर वो फिर भी आप दवाई लेते हैं। और कोई भी दवाई आपको ठीक नहीं करती, फिर भी दवाई लेते हैं। तो क्वेश्चन ये भी है कि अभी आपकी सोच जो है ना, वो इसी तरीके से कि जो चीज आप पे काम नहीं कर रही वो आप लेने में आप कहते हैं ये तो साइंटिफिक है, ये तो सही है, और जो काम करती है वो लेने में आप कहेंगे इसका तो प्रूफ नहीं है, जबकि आपको सामने दिखाई दे रहा है कि प्रूफ पूरा है। तो कहने का मतलब ये कि क्या हम परमानेंट चेंज ला सकते हैं? आपकी बॉडी हमेशा फ्लक्चुएटिंग होती है, परमानेंट नहीं होती। आपके बॉडी में चेंजेस होते हैं, 72 दिन के अंदर आपका पूरा शरीर, आपका ब्लड पूरा चेंज हो जाता है। तो अगर आप ठीक से रख पाए अपने आप को तो परमानेंट रहेगा, अगर ठीक से नहीं रख पाए फिर डगमगाएगा, मगर आपको मालूम है कैसे उठाना। कुंभक से फायदा होगा, आप ठीक कर लेंगे अपने आप को। क्या वापस नहीं गिरा सकते? अगर बंद कर देंगे तो गिरा सकते हैं, मगर आपको मालूम है ना वापस कैसे ठीक करना, और तो किसी में है नहीं ये चीज। तो क्या इसको परमानेंट रखा जा सकता है? हाँ, आप अगर कमिटेड हैं अपने लिए, अपनी लाइफ के लिए, तो आप लाइफ लॉन्ग
मेंटेन करके रख सकते हैं कि बीच में प्रॉब्लम भी आती है तो उसे रिकवरी बहुत फास्ट होगी। ये चीज हमने कोरोना में बड़े आसानी से देखा, बिना दवाई बिना किसी चीज के फट से 3 दिन के अंदर रिकवर कर जाते थे। कोई इंफेक्शन हुआ जल्दी रिकवर कर जाते, बिना दवाई के रिकवर कर जाते, कोई प्रॉब्लम आई वापस जल्दी ठीक होते हैं। कुंभक प्रैक्टिशनर की बात बता रहा हूं, जो कुंभक प्रैक्टिस कर रहे हैं बहुत जल्दी रिकवर करता है। कैंसर के लोग, हम मैं आपको बता, हम कैंसर पे काम करते, जो लोग 10 दिन 15 दिन बिस्तर पे पड़ते थे, जब उन्होंने कुंभक शुरू किया तो 24 घंटे के अंदर देवर ऑन देयर लेग्स खुद काम कर रहे थे। क्या ये प्रूफ है कि आपको वो करना चाहिए? जो लोग 10 से 15 दिन बिस्तर पर पड़े रहते थे वो अगले दिन अपना काम खुद करने लग गए, बल्कि बाकियों को भी हेल्प करने। एक लेडी तो किचन में उसने खाना बनाना शुरू कर दिया कीमोथेरेपी के बाद। नेक्स्ट डे कुंभक के कारण। क्या ये एनफ प्रूफ है कि आपको करना चाहिए? क्योंकि आपका जो दवाई खा के जो नुकसान है उससे भी तो ये आपको निकाल के लेके आ रहा है, उससे भी तो आपको रिकवरी आपकी ज्यादा करेगा। तो परमानेंट जैसा ना कुछ होता नहीं है, ये बात आप मान के चलिए। परमानेंट हम कर सकते हैं, मगर फिर भी बोलूंगा कि आप लाइफ लॉन्ग 16 के नहीं रह सकते, 18 एज के नहीं रह सकते आप, लेकिन ऐसे रह सकते हैं जहां आपको प्रॉब्लम नहीं हो, आपकी लाइफ सुंदर हो जाएगी। क्या ये उसके बाद सही चीज है करने करना? ये करना ही चाहिए। आपके लाइफ, आपके शरीर के जो स्ट्रेंथ फैक्टर्स हैं उसको बरकरार रखना ही चाहिए, तभी आप इंश्योर कर पाएंगे कि आपकी लाइफ अच्छी हो पाएगी। ये परमानेंट चीज ना, अगर पाश्चात्य लोगों का ना इमेजिनेशन है, वेस्टर्न वो बुद्धि में कम होते हैं, पाश्चात्य लोग बुद्धि में कम होते हैं। सबसे बेवकूफ प्रजाति के लोग वही हैं, पूरी मानव इतिहास में वही बेवकूफी किया उन्होंने और पूरी दुनिया को बर्बाद कर दिया। तो ये वहां से आए कि हमें हमेशा जिंदा रहना है, वन लाइफ कॉन्सेप्ट से आया है। ऐसा कुछ होता नहीं है, हमें रियलिटी में आना चाहिए। हाँ, हम उसे कैसे बरकरार रख सकते हैं वो काम हमें जरूर करना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाँ जी रचना जी। हाँ आदिति, आदिति राइट्स, I am 21 and suffering from arthritis for 7 years. Can I recover completely? Itis means inflammation. जब आप कहते हैं arthritis, itis last में लगा हुआ है ना, तो it means inflammation. Inflammation का मतलब क्या होता है? ज्वलनशीलता, ज्वलनशीलता। और example देके बताऊं, क्योंकि आप word तो लेके आ जाते हो मगर उसे समझते नहीं। एक्चुअली कोई भी नहीं समझता, जो बता रहा है वो भी नहीं समझता। तो आप उसको थोड़ा अपनी भाषा में ट्रांसलेट करके, अपनी समझ में ट्रांसलेट करके समझने की कोशिश कीजिए, तब आपको पता चलेगा। एक एग्जांपल दूं, समझ में आएगा। एग्जांपल दूं, अगर आप अपने स्किन को खरोंच देते हैं, नाखून से खरोंच देते हैं थोड़ा जोर से, तो जलन होगा ना, जलन होगा ना, वो आईटीस है, वो आईटीस कहेंगे, इन्फ्लेमेशन कहेंगे। आप केमिकल रगड़ लो अपने स्किन पे, जलन होगा ना, उसे क्या कहेंगे? इन्फ्लेमेशन। तो अगर आप केमिकल खाते हैं तो क्या आप शरीर के अंदर इन्फ्लेमेशन की सिचुएशन क्रिएट नहीं कर रहे? पहली बात ये, जब आपके स्किन पे रगड़ के इन्फ्लेमेशन हो जाएगा तो क्या आपके शरीर में डाल के इन्फ्लेमेशन नहीं होगा? अगर अपना उपयुक्त तो भोजन नहीं लेते, प्रोसेस्ड हाइब्रिड इनऑर्गेनिक है ना, जेनेटिकली मॉडिफाइड ऐसा कुछ भोजन आप लेते हैं, दूध में हार्मोन आते हैं आपके, एंटीबायोटिक आते हैं आपके, पस सेल आते हैं दूध के अंदर आता है, तो अगर वो शरीर में डालेंगे तो क्या इन्फ्लेमेशन, ज्वलनशीलता आपके शरीर को नहीं होगी क्या? होगी ना। तो ये लीवर में जाएगा तो लीवर को जलन नहीं होगी क्या? होगी ना। अच्छा, आपको जलन हो रही है तो फटाफट क्या इलाज है, जल्दी बताइए, फटाफट क्या इलाज है जलन हो रहा? तो थोड़ा घी लगा लो, थोड़ा घी लगा लो, जलन कम हो जाता है, होता है ना,
करके देखो, ट्राई करके देखो, आप ऐसे खरोंच लो जोर से और थोड़ा घी लगा दो, देखो जलन एकदम से कम हो जाए। तो लीवर भी वही काम करेगा ना आपका, उसको जलन हो रही है तो घी बनाएगा ना अपने अंदर, जिसको कहते हैं फैटी लीवर। नाम सुना है ना आपने, नाम सुना है ना आपने, तो वो तो बचा रहा है बेचारा अपने आपको, और आप क्या करोगे, बोलोगे नहीं नहीं गलत कर दिया। अपने शरीर में जलन को कम करने के लिए आपका शरीर एक हार्मोन क्रिएट करता है, इसे कहते हैं कॉर्टिसोल। नाम रखा है ना, आप इतने नाम सुन रहे हैं, गूगल में पढ़ रहे हैं, ना तो जो बता रहे हैं उनको मालूम, ना तो आपको मालूम। उनको कहते हैं ऐसा होता है, आपने नहीं देखा, उन्होंने नहीं देखा। तो आजकल अंधविश्वास ज्यादा बढ़ गया दुनिया में, साइंस के नाम पर अंधविश्वास इतना बढ़ गया कि कुछ भी बोल रहे हैं और साइंस का टैग लगा रहे हैं। तो कॉर्टिसोल आपका शरीर कैसे बनाएगा, उसके लिए माल रॉ मटेरियल क्या है, कोलेस्ट्रॉल और ट्राइग्लिसराइड। ये भी नाम सुना होगा आपने। तो कोलेस्ट्रॉल और ट्राइग्लिसराइड आपका शरीर बढ़ाता है इन्फ्लेमेशन कम करने के लिए, आईटिस को कम करने के लिए, मगर आप वो बढ़ने नहीं देते ना। आपका डॉक्टर क्या बोलेगा, अरे ये तो बढ़ गया, गलत हो गया, गलत हो गया। आपका शरीर कुछ भी करता है तो आप उसे बोलते हैं गलत कर दिया। उल्टी करेगा तो उल्टी बंद कर दोगे, दस्त करेगा दस्त बंद कर दोगे, दर्द करेगा बताएगा कि ये प्रॉब्लम है, दर्द ही बंद कर दोगे, प्रॉब्लम ठीक नहीं करोगे। तो आपने अपने शरीर को क्रिमिनल क्यों बना दिया, ये तो बताइए। आप इसको काम ही नहीं करने दे रहे। कोरोना को कैसे ठीक करेगा, इन्फेक्शन को कैसे ठीक है, वायरल को कैसे ठीक करता है आपका बॉडी, गर्म करता है अपने आपको, फीवर लाता है ना। आप क्या खाते हो, पैरासिटामोल, डोलो, क्रोसिन खा के फीवर कम कर दे, आप तो उसको काम ही नहीं करने दे। और इसको आप कहते हैं ट्रीटमेंट, शरीर को टॉर्चर करने को आप ट्रीटमेंट बोलते हैं। भाई देखो मैं एक और बात बताता हूं, बहुत अर्जेंसी है तो कुछ भी करके उसको मैनेज कर लीजिए, मगर मैनेजमेंट तो टेम्परेरी होता है ना, एक दो दिन, चार दिन, हफ्ता, दस दिन, बस वही क्या पूरी जिंदगी भर करेंगे? वो दवाई आप पूरी जिंदगी खा रहे हैं कि नहीं, डायबिटीज की और थायराइड की और इसकी और उसकी, दर्द की और स्टीरॉयड। तो मैनेजमेंट तो थोड़े दिन का होता। अगर इतना अगर आप शरीर को टॉर्चर करेंगे तो आपका शरीर कैसे आगे बढ़ेगा, ठीक तो कोई हो नहीं रहा। तो ये आपको समझना पड़ेगा कि नहीं समझना पड़ेगा, ये बताइए। आप टॉर्चर क्यों कर रहे हो अपने बॉडी को और उसको ट्रीटमेंट का नाम देते हैं। तो पहली बात यह कि इन्फ्लेमेशन कैसे जाएगा, मुझे बताइए ना, आप लगातार टॉर्चर कर रहे हो। आपका शरीर वो प्रॉब्लम ठीक कर लेता, छह महीना, साल भर, डेढ़ साल, ज्यादा से ज्यादा उसमें ठीक कर लेता आपका शरीर, मगर आपने तो करने ही नहीं दिया उसको ठीक। इन्फ्लेमेशन, आइटिस, आर्थराइटिस हो रहा है, मगर उसकी दवाई खा रहे हैं, क्योंकि आर्थराइटिस की तो दवाई होती नहीं कोई, तो क्या इलाज कर रहे हो, क्या इलाज कर रहे हो? तो दो चीज करना चाहिए ना आपको, अब मैं बता रहा हूं इलाज बता रहा हूं आपको, दो चीज करना चाहिए। एक चीज जैसे मैंने बताया कि मेटाबॉलिज्म को अच्छा करना है, दूसरा मेटाबॉलिज्म खराब भी होगा तो टॉक्सिन बनेंगे ना। अगर आपकी मशीन खराब है कोई चीज बनाने की, तो जो एंड प्रोडक्ट होगा, जो माल निकलेगा, वो तो खराब निकलेगा ना, ज्यादातर अच्छा तो नहीं निकलेगा। तो अगर मेटाबॉलिज्म खराब होगा तो टॉक्सिन ज्यादा बनेंगे, मेटाबॉलिज्म अच्छा होगा तो टॉक्सिन कम बनेगा आपके शरीर में, गलत चीजें कम बनेगी, शरीर निकाल देगा उसको। मेटाबॉलिज्म ठीक नहीं होगा तो टॉक्सिन ज्यादा बनेंगे, बॉडी का रीजनरेशन कम होगा, टॉक्सिन ज्यादा बनेंगे। वही टॉक्सिन आपके जॉइंट में या फिर शरीर जब निकालता है तो लिम्फ ग्लैंड कहते हैं, वहां पे इकट्ठा होता है टॉक्सिन। ये आपके सारे शरीर के जॉइंट हैं, लिम्फ ग्लैंड ही है वो, यहां पे कि आपका टॉक्सिन इकट्ठा होता है और वो ज्वलनशीलता दर्द के रूप में पैदा करता है, और उसको आप आर्थराइटिस कहते हैं। तो दो काम आपको करना है, मेटाबॉलिज्म अच्छा करना है और शरीर से बाहर निकालने का प्रक्रम उपक्रम जो आपका शरीर करता है, डिटॉक्स जो करता है आपका शरीर, वो ज्यादा करना है। कैसे करते हैं डिटॉक्स जरा समझे। अगर सपोज कीजिए आपकी किचन की सिंक ब्लॉक है, उसको खोलना है तो क्या करना पड़ेगा, या पाइप में ब्लॉकेज है खोलना है, प्रेशर डालना पड़ता है ना, प्रेशर डालना पड़ता है थोड़ा, है कि नहीं। जूस पीते हैं कैसे खींचते हैं, प्रेशर लगाना पड़ता है तब जाके खिंचाव होता है उसका, जूस का। तो आपके बॉडी के अंदर अगर थोड़ा प्रेशर बनाएंगे तो टॉक्सिन एकदम से निकल जाएंगे।
कुंभक का मतलब क्या होता है, सांस को रोक के अंदर एक राइट अमाउंट ऑफ प्रेशर ग्रेडियंट क्रिएट करना, उसका लय क्रिएट करना, जिससे आपके शरीर में टॉक्सिन निकलना शुरू होगा। हमारे एक प्रोग्राम में लोग आते हैं, कहते हैं कि कुंभक करने के बाद ना उनकी गैस बहुत निकलती है, बलगम बहुत निकलता है, शरीर से काफी चीजें निकल रही हैं। वो हम बोलते हैं हाँ यही तो करवा रहे हैं आपको, आपका इंफ्लेमेटरी सिचुएशन को ठीक कर रहे हैं, ठीक है ना। तो टॉक्सिन निकलेगा आपके शरीर में से, ज्वलनशीलता कम होगी, मेटाबॉलिज्म अच्छा होगा, रीजनरेशन होगा, तभी तो ठीक होंगे, तभी तो ठीक होंगे। तो ये दो तरीके से बताया कि ये दो चीज तो करना चाहिए, है ना। तो कुंभक से आप देखेंगे कि टॉक्सिन भी कम होगा, मेटाबॉलिज्म भी अच्छा होगा, और आपका शरीर पहले जो भी सिम्टम आ रहे थे वो सिम्टम खत्म होने शुरू हो जाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन। ओके, शेख मोहम्मद सर राइट्स, कैन ग्लूकोमा बी क्योर्ड इफ वन सिंसियरली प्रैक्टिसेस योर चिकित्सा? यस, वी हैव पीपल हु हैव कम आउट ऑफ ग्लूकोमा विथ वेरियस कंडीशन। सो ग्लूकोमा का मतलब क्या, आपने ग्लूकोमा बोल दिया मगर उसका मतलब समझते हैं आप? ग्लूकोमा का मतलब होता है आपके आंखों में प्रेशर ठीक से नहीं बन पा रहा, प्रेशर फ्लक्चुएशन कर रहा है, यानी वो ज्यादा हो जाता है, फिर कभी कम भी होता होगा, फिर ज्यादा हो जाता है, तो आपकी आई जो है झेल नहीं पा रही प्रेशर को, क्योंकि प्रेशर अगर ठीक नहीं होगा तो लेंस ना हमारा फ्लेक्सिबल होता है। अगर लेंस फ्लेक्सिबल, फ्लेक्सिबिलिटी अपना एक्सरसाइज नहीं कर पाएगा, कर नहीं पाएगा, तो एक तो वहां पे प्रॉब्लम आएगी, दूसरा रेटिना के टिश्यूज डैमेज होने के चांस हो सकते हैं। पर एलोपैथी में ग्लूकोमा ठीक नहीं हो सकता, आपको ये बताऊं, क्योंकि वो प्रेशर को हमेशा के लिए ठीक नहीं कर सकते कि कोई भी, तभी मैं बता रहा हूं, कोई भी ब्लड प्रेशर का इंसान दवाई खा के ब्लड प्रेशर से ठीक नहीं हुआ, उसको दवाई खाते रहना पड़ता है ना, है ना, जबरदस्ती मैनेज करना पड़ता है, उसका शरीर तो ठीक नहीं हुआ, तो ग्लूकोमा को कैसे ठीक करेंगे? तो इसीलिए ग्लूकोमा ठीक नहीं होता। पर हम अंदर प्रेशर क्रिएट करके एक तो आपका प्रेशर ग्रेडियंट ठीक करते हैं, दूसरा क्या करते हैं, आपकी प्रेशर झेलने की कैपेसिटी बढ़ा देते हैं, टॉलरेंस बढ़ा देते हैं, तो सेम प्रेशर आपको प्रॉब्लम नहीं करेगा, सेम शुगर लेवल आपके लिए कोई प्रॉब्लम नहीं है, है ना। तो दो तरीके से काम कर रहे हैं, प्रेशर ग्रेडियंट भी ठीक कर रहे हैं, साथ में टॉलरेंस भी बढ़ा रहे हैं, इसीलिए ठीक हो जाते हैं। क्या ठीक हो सकते हैं? बिल्कुल ठीक हो सकते हैं, है ना, क्योंकि ये इलाज जो है ये तो एलोपैथी करता नहीं है, तो उसको मालूम नहीं कि इसको ठीक कैसे करें, है ना। आप समझो कि एलोपैथी केवल केमिकल से ट्रीट करने की कोशिश कर रहा है बॉडी को, वो वही है, उतना ही जानता है, और वो कोई, आप साइंस बोलते हो पर वो साइंस नहीं है, आपकी लाइफ ही साइंस है, लाइफ में सब कुछ साइंस है, जो जिस तरीके से होता है उसी को साइंस कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन। ओके, आई हैव सविता मैम राइट्स, I have not taken any medicine for arthritis or positive ANA for almost 3 years or so, but taking metformin for last 10 to 12 years and Crestor and having IBS. First of all, your arthritis is because of IBS. Aap in cheezon ko, that is why we diagnose people. Ki hai kyun? IBS ki wajah se arthritis hai. पर आईबीएस जब ठीक होता ही नहीं है तो आपका आर्थराइटिस कैसे ठीक हो जाए, एक तो बात यह है। दूसरा बात, मेडिसिन नहीं लेने से थोड़ी ठीक हो जाएंगे आप, या मेडिसिन लेने से थोड़ी ठीक हो जाएंगे आप, दोनों चीज बता रहा हूं मैं। आजकल यह भी दिमाग में है कि मेडिसिन लेने से नुकसान होता है तो मेडिसिन ना लें, पर मेडिसिन ना लेने से भी आप ट्रीटमेंट थोड़ी हो जाएगा आपका, आपको जिस वजह से वो प्रॉब्लम है उसको तो ठीक करना पड़ेगा ना, कि नहीं। हाँ, ये हो सकता है कि आप कोई अल्टरनेट ले रहे हो, आप केमिकल मेडिसिन की जगह आप हर्बल मेडिसिन, नेचुरल मेडिसिन ले रहे, पर उससे भी ट्रीटमेंट थोड़ी हो जाएगा आपका, क्योंकि बाहर से कुछ भी लेते हैं तो सपोर्ट होगा, अंदर से आपकी शक्तियों को थोड़ी बढ़ा देगा वो, आप भोजन खा के अपनी शक्ति बढ़ाते थोड़ी है, ये तो आपके दिमाग में बैठा हुआ है, आपकी शक्ति लगती है भोजन पचाने में, आपका शरीर अगर कमजोर होगा तो नहीं पचा पाएगा, है कि नहीं। तो भोजन से शक्ति जो है वो तो बहुत बाद की बात है, पहले उसमें इन्वेस्ट करना पड़ता है, ये नियम है।
आप उसमें शक्ति इन्वेस्ट करोगे पहले, तब जाके वो कुछ बनाएगा आपके में, तब जाके डिपेंडिंग अपॉन आपकी स्टेट वो शक्ति कितनी रिकवर होती है, क्योंकि रिकवरी स्ट्रेंथ तो आपके बॉडी का ही है। बाहर से दवाई, कोई भी दवाई आपको ठीक नहीं करती। ठीक कौन करता है? उसकी वजह से अगर बॉडी ज्यादा अपनी रिकवरी स्ट्रेंथ लगा पाए तो शरीर ही ठीक करता है, और कोई चीज ठीक नहीं करती। ये आपके दिमाग में बैठा हुआ है कि दवाई ठीक करती, दवाई कोई ठीक नहीं करती, नहीं तो ठीक हो जाते इतने लोग। अब क्या वो नेचुरल दवाई ठीक करेगी? नेचुरल दवाई भी तभी ठीक करेगी जब आपका रिकवरी स्ट्रेंथ स्ट्रांग होगा, कोई भी दवाई ठीक नहीं करती। हाँ, लेकिन ये है कि केमिकल की बजाय नुकसान कम होगा आपका शरीर का, नेचुरल लोगे तो, आयुर्वेदिक दवाई लोगे तो, कम से कम इतना तो है ना। मगर फिर भी आपको ये समझना चाहिए कि इससे आपका फंडामेंटल स्ट्रेंथ ऑफ द बॉडी बढ़ नहीं पाएगा जब तक आप डायरेक्टली काम नहीं करेंगे। ठीक है, तो एक चीज के आपको थोड़ा शरीर की तरफ में काम करना ही पड़ेगा। आईबीएस ठीक कर सकते हैं क्या आप? क्वेश्चन क्या है? आईबीएस ठीक कर सकते हैं? थोड़ा टेक्निकल होके बताऊं, क्योंकि ये ऐसा लग रहा है जैसे यूनिवर्सिटी की क्लास है, आप लोग सवाल करते जा रहे हो और मैं जवाब देता जा रहा हूं। मगर आपको मैं सच बताता हूं, कितने भी ज्ञानी हो जाएं ठीक नहीं हो पाएंगे। ज्ञान होने से ठीक नहीं होता, काम करने से ठीक होता। आपके शरीर पे काम करेंगे तो ठीक हो जाएंगे, चाहे आपको ज्ञान है चाहे नहीं है, सही तरीके से काम करेंगे तो ठीक हो जाएंगे। तो आपको थोड़ा टेक्निकल होके बताता हूं। आपके शरीर में एक तरीके का फ्लो होता है। आईबीएस इरिटेबल बाउल सिंड्रोम में दो तीन चीजें काम करती हैं। एक, आपके शरीर में फ्लो होता है, जब खाते हैं तो आप पता है आपको वो नीचे ही जाता है, चाहे आप लेट के भी खाएं तो भी वो आपके बॉडी के नीचे ही जाएगा, है ना। पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट कहते हैं अंग्रेजी में, हम संस्कृत में या फिर आयुर्वेद के टर्म्स में बोलेंगे तो ये नागवायु होती है। क्या होती है? नागवायु। एक तो ये नागवायु ठीक नहीं है तो इरिटेबल बाउल सिंड्रोम होने का चांस बहुत बढ़ जाएगा। दूसरा पक्ष है, इसका दूसरा पक्ष है, एक चीज और होती है जिसे हम कहते हैं समान वायु। कोई भी चीज आपके शरीर में फैलती है तो किस बल पे फैलती है? समान बल होता है, और समान वायु को मूवमेंट है। आपके शरीर में ठीक से चीजें अगर फैल नहीं रही तो एब्जॉर्प्शन भी नहीं होगा और डिस्ट्रीब्यूशन भी नहीं होगा। तो एब्जॉर्प्शन और डिस्ट्रीब्यूशन नहीं होगा तो क्या होगा? आपके शरीर में कोई भी टिश्यू जो होगा जल्दी डिप्लीट होगा, खत्म होगा। तो आपके जो इंटेस्टाइन है उसको सबसे ज्यादा रीजनरेशन चाहिए। वहां पे हमेशा टिश्यूज मर रहे हैं फिर पैदा हो रहे हैं, सबसे ज्यादा वहां पे रीजनरेशन चाहिए। अगर डिस्ट्रीब्यूशन नहीं होगा, मेटाबॉलिज्म ठीक नहीं होगा, रीजनरेशन नहीं होगा, तो वहां पे जो लेयर है इंटेस्टाइन की वो पतली होती जाएगी, वो रिकवर नहीं कर पाएगी और वो क्रैश कर जाएगी। तो आप कुछ भी खाएंगे तो उसमें ना, क्योंकि उसका स्ट्रेंथ नहीं है तो इरिटेशन होता है। बावल का इरिटेशन को इरिटेबल बावल सिंड्रोम कह दिया। दो चीज तरीके से बताया, नागवायु और दूसरा क्या बताया? समान वायु। ये दो फैक्टर अगर आप ठीक कर दो तो आपका इरिटेबल बावल सिंड्रोम ठीक हो जाएगा। ये हमने कई लोगों में देखा। तो क्या ये कैसे ठीक होगा? तो अगर हम आपके शरीर को, आपको एक्सपेरिमेंट करने बोलते हैं कि भाई आप इतनी सांस लीजिए उतनी सांस लीजिए, ऐसा एक्सपेरिमेंट करने बोलते हैं, फिर वो आप नंबर लिखते हो कि इतनी लंबी सांस ले सकते हैं, इतना बॉडी को हिला सकते हैं, इतना बेंड कर सकते हैं, तो उससे हमारा आपके बॉडी का ना स्ट्रेंथ फैक्टर हम डायग्नोस कर पाते हैं। वही डायग्नोसिस की शुरुआत में बात चल रही थी। तो हम डायग्नोस कैसे करते हैं? जब आप ये एक्सपेरिमेंट करके भेजते हो और आपको देख के भी हम कई डायग्नोसिस कर सकते हैं, तो ये सब मिला के हम एक डायग्नोसिस करते हैं कि क्या आपके अंदर कुछ किस वजह से ये इरिटेबल बाउल सिंड्रोम है। दो वजह मैंने बताया, और भी हो सकता। तो उस वजह से अगर सपोज कीजिए आपके शरीर की नागवायु ठीक नहीं है तो हम आपको क्या प्रैक्टिस देंगे, कस्टमाइज प्रैक्टिस देंगे? नाग कुंभक। जब वो करेंगे तो इरिटेबल बाउल सिंड्रोम ठीक हो जाएगा। इसीलिए जब एक्सपेरिमेंट करने बोलते हैं आपके शरीर के सांस के साथ में, तो वो आप डायग्नोसिस फॉर्म में डालते हो, उसको एनालाइज करके हम आपका डायग्नोसिस करते हैं किस वजह से हो रहा है, और वो पर्टिकुलर प्रैक्टिस या आपके पूरे मॉड्यूल को कस्टमाइज किया जाता है उसी डायरेक्शन में, उसी तरफ। फिर
फिर आपका इरिटेबल बाउल सिंड्रोम ठीक होगा। इरिटेबल बाउल सिंड्रोम ठीक होगा तो आपकी इन्फ्लेमेटरी कंडीशन बॉडी की ठीक होगी, इन्फ्लेमेटरी कंडीशन ठीक होगा तो आपके आर्थराइटिस से जो प्रॉब्लम आ रही है वो नीचे कम हो जाएगी, और ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम कुछ समय के हिसाब से आप बिल्कुल आर्थराइटिस कंडीशन बिल्कुल चली जाएगी। हाँ, ये ऑब्जर्वेशन ये मेरी अपनी बॉडी पे भी ऑब्जर्वेशन है और ये मैंने हमने और लोगों के ऊपर भी ये ऑब्जर्वेशन देखा। एक लास्ट क्वेश्चन ले सकते हैं। ओके, फ्रॉम द पार्टिसिपेंट्स हूएवर वांट्स टू आस्क देयर क्वेश्चन कैन डू सो। अनम्यूट करके आप पूछ लीजिए, कोई पूछना तो। आपकी आवाज नहीं आ रही विशालाक्षी जी, अनम्यूट तो करिए, अनम्यूट करिए। नहीं, अनम्यूट कर दिया उनके, फिर भी कुछ प्रॉब्लम है लगता है, माइक में कोई प्रॉब्लम आपके है। अब लिख दीजिए, कोई बात नहीं, आप लिख दीजिए। हाँ जी बोलिए, प्रमोद जी बोलिए। यस, आई हैव अ नी, माने मेरे नी में प्रॉब्लम है, एक नी में TKR हुआ था रिप्लेसमेंट, उसके बाद 3 साल हो गए हैं, लेकिन दर्द जो रहता है किसी दिन काफी ज्यादा रहता है, किसी दिन कम रहता है, लेकिन कंटिन्यूसली रहता है। तलवे में जलन भी रहती है जिस दिन ज्यादा दर्द होता है, वॉक करने में दर्द बढ़ता नहीं है, मतलब जिस दिन ज्यादा होता है ज्यादा ही रहता है, जिस दिन कम होता है उस दिन कम ही रहता है। न्यूरो का बहुत डायग्नोसिस हुई है, इट इज नॉट ए न्यूरो प्रॉब्लम दे से, ऑर्थोपेडिक में बड़ी डायग्नोसिस हुई है इंक्लूडिंग न्यूक्लियर स्कैन एंड अदर थिंग्स, दे से दिस इज नॉट ए नी रिप्लेसमेंट इज परफेक्टली ऑल राइट, आई मीन नॉट इन वन प्लेस, कई जगह ये किया है, तो उसका क्या कारण हो सकता है? मैं बता देता हूँ आपको कारण, इसीलिए मैंने शुरुआत हमारी जो हुई थी कि हमारी डायग्नोसिस एक्चुअली डायग्नोस नहीं कर पाते हैं कई चीजें। पहली बात यह कि एक चीज, आपके तलवों में जलन होती है, उससे क्या पता चलता है कि आपकी बॉडी में हीट बढ़ जाता है, और दूसरी चीज है आपका बॉडी का अलाइनमेंट ठीक नहीं है। राइट और लेफ्ट का ना हमेशा अलाइनमेंट होता है आपके बॉडी का, उसका अलाइनमेंट ठीक ना होने के कारण और फिर बॉडी में हीट बढ़ जाने का, क्योंकि बॉडी हीट से ना अपने आप को क्योर करने की कोशिश करती है, बट वो हीट से क्योर तो कर नहीं पा रही है, वो इन्फ्लेमेटरी सिचुएशन यानी जलन जलन के रूप में आपको वो दिख रहा है। और हमेशा नी को जब रिप्लेस करते हैं तो फॉरेन बॉडी कोई बॉडी में आपके शरीर में होती है, लॉन्ग टर्म स्टीरॉयड ट्रीटमेंट दिया जाता है, उसके कारण क्या होता है आपकी इम्यून फैक्टर यानी रिकवरी स्ट्रेंथ बहुत कमजोर हो जाती है और ये थोड़ा सा कंफ्यूज भी हो जाते हैं, है ना, आपका इम्यून सिस्टम थोड़ा कंफ्यूज भी हो जाता है लॉन्ग टर्म स्टीरॉयड ट्रीटमेंट के कारण। दो चीज बताया मैंने, एक तो पित्त बढ़ गया आपका, पित्त बढ़ रहा है अपने आपको ठीक करने के लिए, और दूसरा चीज अलाइनमेंट नहीं है। तो अलाइनमेंट अगर आप करेंगे तो आप देखेंगे कि ये प्रॉब्लम कम हो जाती है। 3 तरीके का बेसिक अलाइनमेंट होता है बॉडी में, नाभि कौड़ी नले, नाभि का अलाइनमेंट, आपके नेवल का अलाइनमेंट, दूसरा मिडल ऑफ चेस्ट का अलाइनमेंट, और तीसरा जांघों का अलाइनमेंट, जांघों का अलाइनमेंट, खास करके नी रिप्लेसमेंट और कमर के इश्यूज जो होते हैं और एंकल के इश्यूज जो होते हैं उसमें कुछ चीजें बिगड़ती है नॉन अलाइनमेंट की वजह से। एक है जो सियाटिका की प्रॉब्लम आ जाती है, क्योंकि वो सिंगल नर्व है जो कि आपके हेड से लेके टो तक जाता है और आपके कमर में वो बाइफरकेट होता है 2 हिस्सों में, जिसका अलाइनमेंट के कारण सबसे ज्यादा उसका असर होता है। तो कई लोगों को ये हील के पेन में या घुटनों के पेन के रूप में या काफ मसल के पेन के रूप में या हिप के पेन के रूप में ये आपके आपके शरीर में दिखाई देगा। जैसे ही अलाइनमेंट करेंगे तो उसके कारण क्या आएगा, आपके बॉडी में जैसे ही थोड़ा बैलेंस आएगा, बैलेंस आते ही आराम मिल जाएगा। अच्छा, आराम मिल जाएगा आपका, लेकिन पित्त पक्ष जो बढ़ रहा है, जो हीट आपके बॉडी बढ़ा रही है, क्योंकि हीट इकलौता उसका ना हीलिंग मैकेनिज्म है बॉडी का, तो वो करने की कोशिश कर रही है बट इट इज कंफ्यूज। तो ये रिस्पांस आपका हीट का, बॉडी का रिस्पांस जो है उसको स्ट्रेंथन करना पड़ेगा। तो एक बात समझिए कि आयुर्वेद के टर्म्स में जब हम बात करते हैं तो कहते हैं वात पित्त और कफ, ये जो कुंभक है ना इसी की वजह से आप अपने शरीर में वात को कंट्रोल करते हैं यानी किसी भी मूवमेंट को कंट्रोल करते हो। ये शुरुआत में ही मैंने बोला मूवमेंट यानी वात को कंट्रोल करते हो और इसी प्रेशर जो आपके बॉडी में क्रिएट होता है ना उससे ही हीट बनना और हीट को झेलना, ये दोनों क्षमता आपके शरीर की बढ़ती है।
तो ये अगर आप इसको ठीक से, खासकर के पित्त पक्ष के लोगों को, अगर ठीक से स्लोली अगर अपने बॉडी की कैपेसिटी को बढ़ाने की तरफ में जाते हैं अलाइनमेंट करने के बाद, तो देखेंगे कि ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी कुछ समय में। मगर एक चीज हमेशा याद रखिए, इफ देर इज एन आर्टिफिशियल थिंग इन योर बॉडी, अगर कोई भी आर्टिफिशियल चीज है आपके शरीर के अंदर, टाइम के साथ कभी ना कभी आपका बॉडी उसके लिए कुछ ना कुछ रिस्पॉन्स जरूर करता है। अगर आप स्ट्रेंथ फैक्टर्स ठीक है तो आप झेल जाएंगे, नहीं है तो वो बॉडी झेल नहीं पाती। तो इसीलिए अपना, जिसे मैंने कहा था कि टॉलरेंस भी बढ़ाने की जरूरत है, जिससे कि आगे चल के प्रॉब्लम है। तो ये दो चीजें, अलाइनमेंट ठीक करना है बॉडी का, जो कि हमारे मॉड्यूल के अंदर होता है, नाभि कौड़ी नले तीनों का अलाइनमेंट हमारे मॉड्यूल के अंदर बिल्ड इन है ना। दूसरी चीज जो सिस्टेमिक प्रेशर, जिसे हम कहेंगे वात पक्ष, जो कि कमर के नीचे सबसे ज्यादा काम करता है, वात का एरिया है वो आपका, उसको कंट्रोल करना, और पित्त पक्ष को कुंभक के थ्रू झेलने लायक बनाना या फिर हीट फैक्टर को रेगुलेट करना, ये अगर करेंगे तो चीज ठीक हो जाएगी। और इमीडिएट रिलीफ के लिए भी बता देता हूं कि अगर अपने शरीर को थोड़ा ठंडा करेंगे तो भी आपको थोड़ा आराम मिल जाएगा। ठंडा करने का तरीका, हाइड्रेट करना पड़ेगा, जिस जगह पे ज्यादा इश्यू हो रहा है वहां पे गीली पट्टी लगा लो, थोड़ी गीली पट्टी लगा लो 20 मिनट आधा घंटा ऐसा करके, और बॉडी के अंदर भी कोई चीज अगर आप डालते हैं जो कि आपके शरीर को थोड़ा ठंडा करे, है ना, जैसे जलन ज्यादा होता तो उस समय ठंडा दूध आपको बहुत हेल्प करेगा। कॉन्स्टिपेशन अगर आप रिलीव कर देंगे और बॉडी को थोड़ा ठंडा करेंगे तो भी, वो भी हम अपने प्रोग्राम में बताते ही हैं लोगों को किस तरीके से करना है। तो अगर आप इमीडिएट रिलीफ के लिए बता रहा हूं, थोड़ा कॉन्स्टिपेशन नहीं होना चाहिए आपके बॉडी में, थोड़ा ठंडी पट्टी लगाइए जहां भी प्रॉब्लम है, और अपने शरीर को थोड़ा ठंडा करें, इससे भी आपको फर्क पड़ जाएगा। धन्यवाद। विशालाक्षी ने क्या होता है, कैन आई कंटिन्यू माई एलोपैथिक मेडिसिन वाइल डूइंग दिस चिकित्सा? वी डोंट टेल यू टू ड्रॉप एनी मेडिसिन, बट वी वॉन्ट यू टू अल्टीमेटली कम आउट ऑफ मेडिसिन। वी डोंट टेल यू, क्योंकि मेडिसिन तो हमने नहीं दिया ना, तो हमारा एरिया नहीं है जी, वो सीधी सी बात। लेकिन हम चाहते हैं कि आप उसे आगे चल के निकल सकें। डू वी नॉट हैव अ अर्ली मॉर्निंग टाइम? देखो योगा तो आपको अगर मुक्ति चाहिए तो योगा कीजिए, और हम भी एक हाँ जी, क्या चीज, क्या बोल रहे हैं? ओके, तो मैं ये कह रहा था कि हाँ कंडीशन हम आपको बता देते हैं, बट ये योगा नहीं है, आपको साफ बताएं, दिस इज नॉट योगा। हम आपको मुक्ति नहीं देना चाहते, हमको हेल्थ देना चाहते हैं। योगा किस लिए होता? मुक्ति के लिए होता। कोई भी किताब योगा का उठाइए, योगा का पर्पस क्या है? मुक्ति, मोक्ष, एनलाइटनमेंट, सेल्फ रियलाइजेशन, निर्वाण, कैवल्य। तो वो तो नहीं अभी हम देंगे, पहले हेल्थ देंगे, उसके बाद वो चीज अपने आप मिल जाएगी, उसकी चिंता करने की जरूरत ही नहीं। तो आप हेल्थ के लिए जरूरी है कि यू क्रिएट अ कंडीशन एंड देन डू योर प्रैक्टिसेस विच वी टेल यू। हम बताते ही हैं आपको कि ये कंडीशन, चाहे आप शाम को करें चाहे आप सुबह करें, वो कंडीशन जो है वो थोड़ा रखिए और उसके बाद कीजिए, ये हम बताते ही हैं, तो डोंट वरी अबाउट दैट। सो विल स्टॉप द सेशन हेयर। आपका सेशन में आने के लिए बहुत बहुत आभार और धन्यवाद। आपकी लाइफ बहुत हेल्दी हो, बहुत सुखमय हो, ऐसी हमारी शुभकामना है। Thank you so much, Swamiji, for joining us. And thank you to all the participants for this wonderful evening. Stay well, stay happy. Signing off, Rachna.